الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد، يا اونلاين ستودنتس آواز كلير ہیں؟ باب نمبر کیا ہے؟ 19. कौन सा बाब है पढ़े? باب ما جاء ان الغلو في القبور الصالحين يصيب. نيجي باب ما جاء في التغليظ في من عبد الله عند قبر رجل صالح فكيف اذا عبده. باب اس بارے میں کہ ایک نیک شخص کی قبر کے ہاں اللہ کی عبادت کرنے کے بارے میں کتنی سختی سے ممانعت ہے، تو پھر اس شخص کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے کہ وہ صاحب قبر کی ہی عبادت کرے؟ علیکم السلام. علیکم السلام. حدیث ہے فی الصحیح یعنی صحیح بخاری اور مسلم میں، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے، ان عائشہ تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ بے شک ام سلمہ نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے انہا سے ذکر کیا، ان ام سلمہ تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ذکرت لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ام سلمہ جو تھیں انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات ذکر کی. کیا بات ذکر کی؟ کنیستن، وہ کنیسہ کے بارے میں ذکر کیا. کنیسہ کہتے ہیں چرچ کو جو انہوں نے حبشہ زمین میں دیکھی تھی. یہ اس وقت کا واقعہ ہے کہ جب مسلمانوں پر جو ہے وہ بہت ظلم ہو رہا تھا مکہ میں ابتدائی دور میں، تو کچھ صحابہ جو ہیں وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو حبشہ ہجرت کرنے کا حکم دیا. ان صحابیات میں سے ایک ام سلمہ تھیں اور ایک ام حبیبہ تھیں رضی اللہ تعالیٰ عنہما. تو یہی روایت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کبھی ام سلمہ سے روایت کرتی ہیں، کبھی ام حبیبہ سے کرتی ہیں. تو یہاں پہ جو روایت مذکور ہے وہ ام سلمہ سے ہے. تو فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جو ہے وہ حبشہ زمین کے بارے میں ذکر کیا، اور یعنی وہاں پر جو چرچز تھیں، کنیسہ کنائس تھے، اور ان کنیسہ میں جو وما فیہا من السور، جو تصویریں تھیں، تصویروں سے مراد یہاں پہ مجسمے بت. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اولئک، یہ وہ لوگ، اذا مات فیہم الرجل الصالح، کہ جب ان میں کوئی نیک شخص فوت ہو جاتا، اول عبد الصالح، یا کوئی نیک بندہ، یہ او جو ہے یہ یا کا معنی دیتا ہے نا، پتہ ہے آپ کو؟ تو یعنی یہ حدیث روایت میں یہ شک ہے الفاظ میں، یا تو نبی نے الرجل الصالح کہا یا عبد الصالح کہا. یہ راوی کی امانت کا تقاضا ہے کہ انہوں نے، حالانکہ معنی میں کوئی فرق دکھ رہا ہے آپ کو؟ نہیں ہے نا، معنی میں تو کوئی فرق نہیں ہے، لیکن احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب آگے منتقل کرتے راوی تو اتنی بھی احتیاط کرتے، اگرچہ معنی میں فرق نہیں آ رہا لیکن اگر ادنا سا شک آ گیا تو دونوں لفظ ذکر کر دیے. تو نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ جب ان میں کوئی نیک شخص مر جاتا یا فوت ہو جاتا، بنو علی قبرہ مسجدن، تو وہ ان کی قبر پر مسجد بنا دیتے. مسجد بنا دیتے، یہاں پہ مسجد جو ہے وہ اصطلاحی معنی میں نہیں ہے بلکہ لغوی معنی میں. آپ نے ظرف پڑھا ہے؟ ظرف، ظرف کا وزن پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ ظرف مکان اور ظرف زمان ہوتا ہے نا، تو ظرف کا وزن کیا ہوتا ہے؟ ہاں، مفعل یا مفعل. مسجد کس وزن پر ہے؟ مفعل کے وزن پر. یعنی یہ سجدہ یسجدو کا ظرف ہے. تو مسجد معنی سجدہ کرنے کی جگہ یا سجدہ کرنے کا وقت، دونوں کہہ سکتے ہیں. تو مسجد کا اصطلاحی معنی کیا ہے؟ جس کو ہم عام زبان میں مسجد کہتے ہیں، جو کہ مسجد ہے جس میں ہم نماز جماعت سے پڑھنے جاتے ہیں، وہ مسجد کا اصطلاحی معنی ہے. ایک مسجد کا لغوی معنی ہے، اور لغوی معنی کیا ہے؟ وہ ظرف، بحیثیت ظرف. تو یہاں پہ جو ہے وہ ظرف کے معنی میں ہے کہ جب ان میں سے کوئی نیک شخص فوت ہو جاتا تو وہ ان کی قبر پر نماز کی جگہ بنا لیتے ہیں، یعنی ان کی قبر کی طرف نماز پڑھتے ہیں یا قبر سجدے کی جگہ بنا لیتے ہیں وغیرہ وغیرہ. تو ضروری نہیں ہے کہ ان کی قبروں پر مسجدیں بنائی جائیں، بلکہ بنو علی قبر ہی مسجدن سے مراد یہ ہے کہ سجدے کی جگہ وہ لے لیتے یا نماز کی جگہ لے لیتے. وصوروا فیہ تلک الصور، اور وہ اس میں جو ہے وہ تماثیل یا مجسمے بنا دے اور تصویریں بنا دے. اولئک شرار الخلق عند اللہ، یہ بدترین مخلوق ہے اللہ کے ہاں، یہ اللہ کے ہاں
बदतरीन मखलूक है। आगे देख रहा है ये जुमला, आपके पास उर्दू किताब है, उर्दू किताब में हदीस के बाद क्या जुमला है? हाँ, ये जो जुमला है ना, फहाउलाई जमु बैनल फितनतैन, इन्होंने दो फितरों को जमा कर लिया, एक कबर परस्ती का फितना और एक बुत परस्ती का फितना, किन्होंने जमा कर लिया? ये इब्नुल कय्यिम रहमहुल्लाह का कलाम है, इमाम मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब रहमहुल्लाह ने ये इमाम इब्नुल कय्यिम का कलाम यहाँ पे पेश किया है हदीस के बाद। यानी इन अहले किताब ने क्या किया, इन्होंने दो फितरों को जमा कर लिया, फितना कबर परस्ती और फितना है तमासील। तो ये जो है, ये आप देखेंगे शिर्क, जो अक्सर जो शिर्क वाकई होता है इस आलम में, इन दो फितनों की बुनियाद पर होता है। और फितना किसको कहते हैं? हर वो चीज़ जो अल्लाह ताला से दूर कर दे। इन्नल्लज़ीन फतनुल मुमिनीन वल मुमिनाती थुम्मा लम यतूबू, ठीक है, वो लोग जो मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों को फितनों में मुब्तला करते हैं, यानी अल्लाह ताला से दूर करते हैं, अल्लाह ताला से दूर करते हैं। तमासील का मतलब क्या है? तमासील का मतलब है बुत, तस्वीरें, मुजस्मे, ये सब तमासील में आती हैं। तो इन एक सेकेंड, इन्होंने कबर परस्ती का फितना कैसे, के उन्होंने जो है जिस जगह नेक आदमी फौत होता उस जगह जो है वो नमाज पढ़ना शुरू कर दी। क्या पढ़ा रहे हो? नमाज पढ़ना शुरू कर दी। क्या हो गया? और दूसरा, उन्होंने जो है वो वहां पर तस्वीरें गाड़ना शुरू कर दी, तस्वीरें बनाना शुरू कर दी, दोनों फितना है। तो लिहाजा तस्वीर बनाना, आप देखें आज भी ये तस्वीरों से ही शिर्क और ये सारी चीजें फैलती हैं। यानी आप देखें आज भी सड़कों पे और बाहर भी ये आइडल्स वगैरह कायम किया जाते हैं, ये आइडल वर्शिपिंग जो है, ये तस्वीर इसका इसकी बहुत बड़ी वजह है। इसीलिए तस्वीरों के बारे में जो है वो सख्त ममानत और वईद आई है अहादीस में, अल्लाह ताला उस शख्स से क़यामत वाले दिन कहेगा कि ये जो तस्वीर बनाई है ना, इसमें रूह फूंक के दिखाओ, नहीं फूंक सकेगा। लिहाजा बहरहाल हमारे नज़दीक जो है, मेरे नाक़िस इल्म में, जो तस्वीर, जो कैमरे की तस्वीर है और जिस तस्वीर की ममानत है, उसमें फ़र्क है। जो कैमरे की तस्वीर है वो तस्वीर नहीं कहलाती, वो रिफ्लेक्शन कह लें या मोमेंट को कैप्चर करना कह लें। और जो तस्वीर जिसकी ममानत है ना, वो हाथ से बनाई हुई ड्राइंग है, अल्लाह ताला आलम। बहरहाल बाज़ अहले इल्म ने जो है वो इसकी ममानत की है। तो लिहाजा हमें ये करना चाहिए कि तस्वीर को जितना हद तक हो सके उसको मिनिमाइज़ करें, अपनी सेल्फीज़ लें और फिर फेसबुक पर लगाएं, ये ना करें। जहाँ तक ज़रूरत है बस वहाँ तक जो है वो करें, क्योंकि है तो मुतशाबिहात में से ना, बच जाए तो ज़्यादा अच्छा है। बस ज़रूरत के लिए जहाँ पे जो है वो पासपोर्ट वगैरह और इस तरह की जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं उनके लिए, उन्हीं तक महदूद रखें तो ठीक है। बाकी आपको जो है वो पूरी पूरी दुनिया को नहीं बताना कि आप कैसे लग रहे हैं। मैं ये कह रहा हूँ कि मेरे नाकिस इल्म के मुताबिक जो है वो तस्वीर इस तस्वीर के ज़ुमरे में नहीं है जिसकी ममानत है। हार्ड कॉपी भी अक्स है ना, मोमेंट को कैप्चर किया हुआ है। नहीं, नमाज उस कमरे में नहीं पढ़नी चाहिए जहां पे आगे तस्वीरें हैं, वहां पे नमाज नहीं पढ़नी चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक चादर जिनको गिफ्ट आई थी उसमें कुछ तस्वीरें थी, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है वो नमाज पढ़ी और फौरन से वो चादर हटा दी। और एक रिवायत में आता है कि एक पर्दा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने लटका दिया था घर पे जिसपे तस्वीरें थी, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। तो नमाज नहीं पढ़नी चाहिए, नहीं आप जहाँ, ये आपको असल में इसकी इल्लत क्या है, इसकी वजह क्या है कि ये आपको नमाज से डिस्ट्रैक्ट करती है, नमाज से आपका ध्यान खींचती है। हाँ, ये है इल्लत। तो अगर आपके पीछे कोई तस्वीर है तो उसमें कोई हर्ज नहीं है। हाँ, तस्वीरें हों। हाँ, अभी तो हम जो तस्वीरों की बात कर रहे हैं वो कैमरे वाली तस्वीरों की बात कर रहे हैं या कार्टून्स की बात कर रहे हैं। हाँ, बच्चों की तस्वीर, बच्चों के जो खिलौने वगैरह होते हैं ना, उस पर जो है वो रुख्सत है। आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास एक पड़ो वाला जो है वो घोरा था, ठीक है, तो वो तस्वीरों में नहीं आता। चले बहरहाल कहाँ से कहाँ निकल के आगे चलते हैं। बहरहाल मकसद बताना ये कि तस्वीरों के जरिए ही जो है ना असल शिर्क फैलता है, तो लिहाजा इससे जो है वो परहेज करना चाहिए। बाब क्या है? अब देखें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किनको कहा कि ये इस बदतरीन मखलूक है? कौन लोग हैं ये?
जो जो कब्रों पर मस्जिद बनाते थे, नहीं, जो कब्रों पर कब्रों के सामने नमाज पढ़ते थे। अभी मैं बताऊंगा कि कब्रों पर मस्जिद बनाना क्या होता है, ठीक है। जो कब्रों को मस्जिद की जगह लेते थे या सजदे की जगह बनाते थे, लेकिन सजदा वो कब्रों के आगे नहीं करते थे, कब्र वाले के लिए वो नमाज नहीं पढ़ते थे, बल्कि नमाज किसकी पढ़ते थे? अल्लाह के लिए। ये बदतरीन है। तो वो शख्स जो के कब्र वाले की इबादत करे, कब्र वाले से मांगे, कब्र वाले के आगे सजदा करे, कब्र वाले के लिए सजदा करे, तो उसके बारे में क्या कहना होगा? तो ये बाब से मुनासिबत है। बाब क्या बांधा है मुसन्निफ रहमतुल्लाह ने, के जो अल्लाह की इबादत करे किसी कब्र के, हाँ, तो फिर वो शख्स उसके बारे में क्या वईद होगी कि जो उस साहिब कब्र की इबादत में लग जाए, ठीक है। तो यहाँ पे अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ये जो कनीसा वगैरह में होता था, ये तो अल्लाह की इबादत होती थी नेक आदमी की कब्र के पास, नेक आदमी की इबादत नहीं होती थी। तो ये बदतरीन लोग हैं, समझ आ रही है बात जी? ये हदीस में जिन के बारे में वईद आई है और जिनको बदतरीन मखलूक कहा गया, ये कौन लोग हैं? ये वो लोग हैं कि जो नेक आदमी की कब्र के पास अल्लाह की इबादत करते हैं, ठीक है। तो वो लोग जो कब्र के पास कब्र वाले की इबादत करते हैं, उनके बारे में क्या होगा आगे? वला हुमा, ये हुमा जो है ये तस्निया है ना, ये जमीर तस्निया की है। ये इस जमीर का मर्जे क्या है? वला हुमा सही है जी, बुखारी और मुस्लिम, यानी बुखारी और मुस्लिम में ये रिवायत भी है। अनहा, हा यहाँ पे किसकी तरफ है? हा अनहा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, यानी बुखारी और मुस्लिम में दूसरी रिवायत है और वो भी अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की तरफ से ही है, सिर्फ रिवायत है। कालत कहती हैं कि जब लम्मा नुज़िला बिरसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मरदुल मौत तारी हुआ, निज़ा की कैफियत तारी हुई, हालत निज़ा में, हालत निज़ा किसको कहते हैं? मौत से बिल्कुल वक्त जब करीब होता है, सकरात भी कह सकते हैं जी। तो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये कैफियत तारी हुई, तफिकयत रहू खमीसतन लहू, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक चादर जो है वो शुरू हुए अपने चेहरे पर लगाना। बस जब होश आता तो पानी में चादर डालते और उससे अपना माथा साफ करते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सकरातुल मौत जो है वो बहुत शदीद थी, बहुत शदीद थी। इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रिवायत में फरमाते हैं, इन्ना लिल्मौत लसकरात, मौत की जो है बड़ी सख्तियां हैं। यही ना कि नुज़िला, यानी जब सकरात नाजिल हुई, हाँ, असल में ये नुज़िला लिटरल आप ना लें इसको, ये अरबी में कुछ इस तरह के अल्फाज होते हैं जिनको हम इस माना में भी लेते हैं, ठीक है। शुरू हुए, अच्छा जरा, तो ये खमीस सदन कहते हैं असल में वो चादर जिसपे कुछ नक्श हो और वो वूल हो, उसको अरबी में क्या कहते हैं वूल को? नहीं, उर्दू में ऊन, ऊन की चादर, ऊन की चादर, ठीक है, सूफ जी हाँ। तो खमीसा कहते हैं असल में वो ऊन की चादर जिसपे कुछ नक्श वगैरह हो। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो अपने चेहरे पर मल रहे थे क्योंकि बहुत पसीना आ रहा था, वालेकुम सलाम, बहुत पसीना आ रहा था और बहुत सख्तियां थी। अच्छा, इस हालत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तौहीद की दावत देना नहीं छोड़ा। क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत थी? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तौहीद की दावत दे रहे हैं इस हालत निज़ाम में। तो हमें गौर करना चाहिए, वो जो लोगों को अल्लाह के दीन की तरफ दावत देते हैं कि तौहीद कितनी अहम है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो मौत के वक्त भी तौहीद की दावत दे रहे हैं। लानतुल्लाह अलल यहूद, अल्लाह की लानत हो यहूद पर और नसारा पर, इत्तखज़ू क़ुबूर अंबियाइहिम मसाजिदा, उन्होंने अपने अंबिया की कब्रों को मसाजिद बना लिया, उन्होंने अपने अंबिया की कब्रों को मसाजिद बना लिया। अच्छा, अंबिया की कब्र या नेक सालेहीन की कब्र को मस्जिद बनाने में क्या क्या चीजें आती हैं? पहली चीज, कब्र पर नमाज पढ़ना, इसको भी ये कहते हैं कि इत्तखाज़ुल कब्र मसाजिदा, इत्तखाज़ुल कब्र मस्जिदा में ये सूरतें आती हैं जो मैं आपके सामने अभी बता रहा हूँ। नमाज कब्र पर पढ़ना ये भी आता है, नमाज उसकी तरफ रुक करके पढ़ना, यानी अपना किबला कब्र को बना लेना, ये भी कब्र को मस्जिद बनाने की सूरत है। इसी तरह कहीं भी आसपास कब्र हो उसमें नमाज, वहां उस जगह नमाज पढ़ना, यानी कब्रस्तान में नमाज पढ़ना। एक तो यह कब्र पर नमाज पढ़ना, कब्र पर आपने जगह बना ली, ऐसी होता है कि लोग जो है वो ऐसा प्लॉट चुनते हैं जहां पे कब्र हो और उस पर मस्जिद बनाते हैं,
उसके ऊपर मस्जिद बनाते हैं, उसके ऊपर नमाज पढ़ते हैं बरकत के लिए। एक ये है कि कब्र की तरफ नमाज पढ़ना, एक ये है कि कब्रस्तान में नमाज पढ़ना, ये अलग चीज़ है ना। यहाँ पे कब्र है, मैं इस तरफ नमाज पढ़ रहा हूँ, ठीक है, ये भी मना है, ये भी कब्र को मस्जिद बनाने के जुमरे में आता है। इसी तरह इत्तेखादुल कब्री मस्जिदा, कि ये सूते हैं, इत्तेखाद यानी बनाना, कबर को मस्जिद बनाने की ये तीन सूरतें हैं। चौथी सूरत ये है कि पहले से कहीं कबर मौजूद है और वहां पे मस्जिद इस्तलाही माना में कायम कर देना, इस्तलाही माना में मस्जिद। इस्तलाही माना क्या है मस्जिद का, जहां पे बाजमा नमाज होती है, ठीक है। तो एक कबर है, आपने कहा यार हम इसके इर्द गिर्द जो है वो मस्जिद बना देते हैं, यानी कबर को मस्जिद के सहन में दाखिल कर देते हैं, ठीक है, ये भी कबर को मस्जिद बनाने के जुमरे में। आपने यहाँ पे कहीं देखी है ऐसी कोई मस्जिद जहाँ पे अंदर मस्जिद के अंदर कबर हो, कहाँ देखी? नहीं, एक शहर में। अच्छा, हाँ जी हाँ, अच्छा मैंने यहाँ देखी है तारिक रोड पे जो है ना, वो ताहिरुल कादरी की मस्जिद जो है, क्या नाम पता नहीं, नाम जाहिद नारी से पहले, वहां पे जो है वो वहां पर तो पूरा कब्रस्तान है, पूरा कुब्बा है वहां, तो उसके बराबर में मस्जिद है, उसके बराबर में मस्जिद है, लेकिन अंदर भी एक कब्र मैंने देखी है, मस्जिद के अंदर भी एक कब्र देखी है, बड़ी कब्र है वो। भाई हुदूद अलहदा कर लें, हुदूद अलग हो। अभी मैं आ रहा हूँ इस मामले में, आपको थोड़ी सी और क्लैरिटी हो जाएगी जब मैं मस्जिद नबी में और नबी सासम की कब्र के मसले पर आऊंगा ना, तब इसको इंशाल्लाह क्लियर हो जाएगा। कब की थी? अभी इनको तो नहीं की ना। असल में बस मसला यही है कि ये समझा जाता है कि कब्र जो है, कब्र से कोई बरकत वरकत मिलेगी, नमाज जो है वो वहां पे ज्यादा पढ़ने का कोई सवाब मिलेगा या वहां दुआ करने का सवाब मिलेगा, ठीक है। तो ये सारी सूरतें जो है, कब्र की तरफ किबला रुको के नमाज पढ़ना, या कब्र के ऊपर नमाज पढ़ना, या आसपास कब्रस्तान के दरमियान नमाज पढ़ना, या ऐसी मस्जिद में नमाज पढ़ना जहां पे बीच में कहीं ना कहीं ये साइड में कब्र हो, ठीक है, ये सारी सूरतें जो है वो कब्र को मस्जिद बनाने के जुमरे में है, और ये हराम है, ये हराम है। हराम क्यों है? क्योंकि ये शिर्क की तरफ ले जाती है। इसको शिर्क नहीं कहेंगे क्योंकि इबादत अल्लाह की हो रही है, इबादत अभी अल्लाह ही की हो रही है। जब साहिब कब्र की इबादत शुरू हो जाएगी तो फिर ये शिर्क अकबर होगा। नहीं, नमाज नहीं पढ़ सकते आप, नमाज नहीं पढ़ सकते, बाजमात क्या इनफरादी नमाज भी नहीं पढ़ सकते आप। बुखारी में अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो है वो एक जगह नमाज पढ़े थे, उमर बिन खताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दूर से देखा और कहा अल-कब्र अल-कब्र, अनस कब्र कब्र, तो अनस जो है वो दूर से समझे कि कह रहे हैं अल-कमर अल-कमर यानी चांद, तो ऊपर उठा, ऊपर नजर करके देख रहे हैं, तो समझ नहीं आया कि क्या कह रहे हैं उमर, नमाज में ऊपर जो है वो देख रहे हैं, पता नहीं क्या हुआ। तो उमर जब करीब आए तो फिर कहा कि मैं तुम्हें कह रहा हूँ कब्र क्या, तुम नमाज पढ़ रहे हो, तो फिर वहां अनस बिन मालिक जो है वो रुक गए, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ सहाबा भी जो है उसको हराम समझते थे, कब्र के आगे नमाज नहीं पढ़ी। तो वजह क्या है? कब्र के आसपास नमाज नहीं पढ़ी जाएगी, यानी कब्र को सजदे की जगह नहीं बनाई जाएगी। इसकी वजह क्या है? क्योंकि ये शिर्क की तरफ ले जाता है, ये शिर्क का दरवाजा खोलता है, तो ये हराम है, शिर्क नहीं है। शिर्क तब होगा जब आप साहिब कब्र की इबादत करोगे, जब आप साहिब कब्र को पुकारोगे, जब आप साहिब कब्र के आगे सजदा करोगे, ठीक है। ये सब शिर्क की सूरतें, शिर्क अकबर की। एक सेकेंड, ऑनलाइन कुछ ले लें सवाल। नेक लोगों पे भी क्यों? तो भाई लोग जो है वो नेक लोगों की कब्र पे मस्जिद बनाएंगे ना, कोई फासिक फाजिर की कब्रों पे तो मस्जिद नहीं बनाएंगे। दरगाहों में जहां मस्जिद होती है वहां क्या नमाज पढ़ी जा सकती है? नहीं, नहीं पढ़ी जा सकती, क्योंकि दरगाहों में जो मस्जिद होती है ना, पहले कब्र होती है फिर बाद में मस्जिद बनती है। तो वो चौथी सूरत आगे जो मैंने आपको बताई थी, चौथी सूरत क्या बताई थी कि कहीं कब्र हो और आप वहां पे मस्जिद बना दें, ठीक है। तो यहाँ पे भी ये जो है वो हुरमत है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत की है, हालत निज़ाम है, अपनी वफात के वक्त जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत की है ऐसे लोगों पर, यानी बदतरीन लोग हैं। तीसरी सूरत क्या बताई थी मैंने? कब्र के नजदीक या कब्रस्तान की हुदूद के अंदर कहीं ना कहीं नमाज पढ़ना। हाँ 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 नहीं, वहां पे भी नहीं पढ़े, क्योंकि क्या वजह है, क्यों वहां पे दाखिल की है मस्जिद? हाँ
अब मैंने देखा है एक जगह यहाँ पे डीएचए का, आपने देखा है? पता नहीं आपने देखा नहीं देखा, मैंने डीएचए का जो ग्रेवयार्ड है वहां पे मैंने देखा है कि वहाँ एक साइड पे पूरा कब्रिस्तान है और एक साइड पे जो है वो दूर नमाज की जगह है। तो ना वहाँ कोई डीएचए का कब्रिस्तान माशाल्लाह इस मामले में बहुत अच्छा है, वहाँ कोई कोई कुब्बे उब्बे नहीं बने हुए, प्लेन कब्रें हैं, ठीक है, फेज एट में जो है तो वहाँ कोई कुब्बे उब्बे नहीं है। और हाँ वो प्लेट्स वगैरह लगी हुई जहाँ पे नाम लिखे जाते हैं, मेरे लिए भी जायज नहीं है। तो वहां पे एक साइड पे मस्जिद है, तो मस्जिद कब्रिस्तान से अलग है, वहां पे आप पढ़ सकते हैं। अब ये जो आप सूरत बता रहे हैं, इंशाल्लाह हम आते हैं इस पे, इस मसले पे आएंगे तो आपको ये बात वाज़ेह हो जाएगी। जी हाँ, आप जो कह रहे हैं कि कब्र के सामने नमाज पढ़ना लेकिन अल्लाह ही के लिए पढ़ना ये हराम है, और कब्र के सामने पढ़ना और कब्र वाले के लिए ही पढ़ना ये शिर्क है। जी ऐसा ही है। जब मोहम्मद जाहिर हुसैन, आपका सवाल का जवाब जो है वो ये है कि नहीं, जिस इमाम का अकीदा सही नहीं है उसके पीछे नमाज नहीं पढ़ सकते। अच्छा जी, यो टॉपिक नहीं है हमारा ये, यो हज़रु मा सनाऊ। अब ये जो है ये आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के अल्फाज हैं, हदीस खत्म हो गई। आयशा क्या फरमा रही है इस हदीस को रिवायत करके कि यो हज़रु मा सनाऊ, के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डरा रहे थे जो, यानी उससे आगाह कर रहे थे, खबरदार कर रहे थे जो अहले किताब ने किया। वलौला ज़ालिक, और अगर ये खदशा ना होता, यानी क्या खदशा, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र को सजदे की जगह बना लिया जाए, लउब रिजा कब्रहु, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र जो है वो आगे सबके सामने जाहिर कर दी जाती। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र जो है वो कहाँ है? आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हुजरा बार में, ठीक है, वहां पर आपकी कब्र है। क्यों? दो वजूहात है, दो वजूहात की बुनियाद पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र वहां पर है। पहली ये कि हदीस है कि अम्बिया जहाँ पे फौत होते हैं वहीं उनको दफन किया जाता है, एक वजह ये। दूसरी वजह यह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस चीज़ का खौफ था कि मेरी कबर को लोग इबादत गाह ना बना लें, मस्जिद ना बना लें, सजदे की जगह ना बना लें। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कबर जो है वो बहुत प्रोटेक्टेड है, बहुत अंदर, किसी को पता ही नहीं, और कोई आज तक पहुंच नहीं सकता। अभी लोग कहते हैं कि हम पहुंच गए, कोई नहीं पहुंचता, बहुत अंदर है और बहुत सारी दीवारों के अंदर है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की दिया अब अल्लाह ताला से कि अल्लाह मेरी कबर को जो है वो वसन वसन यानी बुत ना बनाना जिसकी इबादत की जाए। तो आज जो लोग आते हैं वो जालियों की इबादत कर लेते हैं, जालियों से तबरुक हासिल कर लेते हैं, जालियों के आगे हाथ उठा लेते हैं, जालियों के आगे खड़े हो जाते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र किस तरफ है पता नहीं है, ठीक है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र इसलिए इन दो वजूहात की बुनियाद पर बाहर नहीं लाई गई, वरना बकी में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो मदफून होते हैं। ये दो वजूहात थी जिस बुनियाद पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो हुजरा आयशा में ही रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उसी में दफनाए गए। अगली हदीस है सही मुस्लिम की है, जुंदुब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि फरमाते हैं कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, क़ब्ल अन यमूत बि ख़म्सिन, पांच दिन पहले। अब देखें, एक तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी जिंदगी दावत तौहीद दे रहे हैं, फिर हालत निज़ाम में भी दावत तौहीद दे रहे हैं, और फौत होने से पांच दिन पहले भी तौहीद की दावत दे रहे हैं। और वो क्या है? वह हुआ यकूल, और ये फरमा रहे थे, इन्नी अबरउ इलल्लाहि अन यकून ली मिनकुम खलीलुन, कि मैं बरात करता हूँ और मैं सिर्फ अल्लाह की तरफ तवज्जो करता हूँ कि मेरे लिए तुम में से कोई खलील हो, यानी मैंने तुम में से किसी को खलील नहीं बनाया, क्योंकि बेशक अल्लाह ताला ने मुझे खलील बना लिया है, जैसे कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने खलील बनाया। वलौ कुंतु मुत्तखिदन मिन उम्मती खलीलन, और अगर मैं अपनी उम्मत में से किसी को खलील बनाता, लत्तखस्तु अबा बकरिन खलीला, तो मैं अबू बकर को खलील बनाता। अला खबरदार, व इन नमन कान क़ब्लकुम, और तुम में से जो पहले लोग थे, कानू, तुमसे पहले लोग कौन थे अहले किताब, कानू यत्तखिदून कुबूर अंबियाहिम मसाजिदा, तो वो जो है वो अपने अंबिया की कब्रों को मस्जिद बनाया करते थे। अला खबरदार, फला हरगिज नहीं, तत्तखिदुल कुबूर मसाजिदा, मस्जिदों को कुबूर को मसाजिद ना बनाना, फ इन्नी अनहाकुम अन ज़ालिक, बस बेशक मैं तुम्हें इससे मना करता हूँ। कितनी ताकीद के साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। अच्छा, ये तो हो गया हदीस का तर्जुमा, अब हदीस को समझते हैं। जी वही बता रहा हूँ, हदीस को आप समझते हैं, खलील क्या है, खलील कौन होता है? खलील जो है वो खुल्ला से है, खुल्ला, खुल्ला कहते हैं, आप थर्ड ईयर में ना, सेकंड ईयर में, सेकंड ईयर ही है ये, लेकिन जगह नहीं है, तो भाई आप जाएं कोई कुर्सी का अरेंज करें। खलील कहते हैं
सबसे आला दर्जे की जो मोहब्बत होती है उसमें कोई शराकत नहीं होती, उसमें कोई शराकत नहीं होती। सबसे आला दर्जे की जो मोहब्बत होती है उसको कहते हैं खलील। ये खल्लला युखल्लिलुस है, यानी खल्लत, ऐसी मोहब्बत जो कि सरायत कर जाए जिस्म के हर हर हिस्से में, ऐसी मोहब्बत को कहते हैं। और ये सबसे आला दर्जे की मोहब्बत है और इसमें शराकत नहीं होती है। लिहाजा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खलील कौन है? अल्लाह। इसमें शराकत नहीं हो सकती। मोहब्बत में शराकत हो सकती है, मोहब्बत में आपसे भी करता हूँ, आपसे भी करता हूँ, अपने घर वालों से भी करता हूँ और अल्लाह ताला से भी करता हूँ, लेकिन अल्लाह से जो मोहब्बत करता हूँ वो वैसी मोहब्बत मैं किसी मखलूक से नहीं करता। लेकिन बहरहाल मोहब्बत में शराकत तो है ना, लेकिन खलील में शराकत नहीं, खुल्लत में शराकत नहीं है। लिहाजा ये जो ऐसे अल्फाज जो कि शरीयत में वारिद नहीं है, जैसे कि इश्क, कि मैं अल्लाह का आशिक हूँ, रसूल का आशिक हूँ, ये बिदत है। ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करना बिदत है, जबकि आला दर्जे की मोहब्बत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह ताला से साबित है। अल्लाह ताला ने मोहम्मद रसूलुल्लाह को खलील बना दिया है, चुन लिया है, जैसे कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम। तो खलीलुल्लाह दो हैं, एक है इब्राहिम अलैहिस्सलाम, एक है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उलुल अज़म जो है वो पाँच हैं, उलुल अज़म अम्बिया में से पाँच हैं। तो बहरहाल अम्बिया जो है वो कुछ एक दूसरे पर फजीलत रखते हैं। इसी तरह जो लोग कहते हैं ना कि इब्राहिम खलीलुल्लाह व मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हबीबुल्लाह, ये भी नाकिस दर्जा दिया है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, कि इब्राहिम तो खलील हुए और मोहम्मद हबीब हुए। हबीबुल्लाह जो है वो नाकिस दर्जा है, इससे बढ़ के दर्जा जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिल चुका है, वो है खलीलुल्लाह। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खलीलुल्लाह है। ऐसी मोहब्बत जो आला दर्जे की मोहब्बत, यानी इंतहा वो मोहब्बत की, जिसपे मोहब्बत के दर्जात होते हैं, जो सबसे आला दर्जे की मोहब्बत है वो उसको कहते हैं खुल्लत या खलील। हाँ, दोस्ती तो इसमें शामिल हो गई ना। असल में इश्क इसलिए भी नापसंदीदा है क्योंकि इश्क में फिजिकल एस्पेक्ट आता है, ठीक है, ये गुस्ताखी अल्लाह के साथ कि या रसूल के साथ। इश्क में जो है वो इश्क देखें, हम हमारे माशरे में और शेर व शायरी में किसके साथ इस्तेमाल होता है, वो आप अल्फाज अल्लाह के साथ इस्तेमाल कर रहे हैं, तो ये सही नहीं है, बिदअत है ये इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल कर। ठीक है, तो ये हदीस में कोई इश्काल है, कोई सवाल है? आगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही फरमाया कि तुम में से जो पहले थे वो अपनी अंबिया की कब्रों को मसाजिद बनाते थे, और अंबिया की कब्रों को मसाजिद बनाने की चार सूरतें मैंने आपके सामने जिक्र कर दी। ये बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है। अच्छा, इतनी वाज़ह रिवायत है, क्या इनको समझ में नहीं आती है क्या मसला है? मतलब जो कब्रों पे सजदे कर रहे हैं, जो कब्रों को मस्जिद की जगह बना रहे हैं, जो मस्जिदों में कब्रों को दाखिल कर रहे हैं, क्या इतनी वाजे सही बुखारी मुस्लिम की अहदीस है, उनको ये समझ नहीं आ रही है क्या मसला है? हाँ हाँ, बस आबा अजदाद की तकलीफ जो है वो यही। पढ़े लिखे लोग, अरबी जानने वाले लोग, अरबी जानने वाले लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, पढ़ते हैं सही बुखारी मुस्लिम, समझ में नहीं आती कि अमल क्यों नहीं होता। फिरौन जानता था, बस सही कहना था अनफुसहुम ज़ुल्मा व उलुवा। हाँ हाँ, ईमान जो है वो तौफीक से आता है जी। आ रहा आ रहा आ रहा, सब्र सब्र आ रहा। हाँ, इसी में आएगा इंशाल्लाह, एक सीक्वेंस से चल रहा है ना, अभी हदीस कर ली। अच्छा जी, अब जो मसला आता है, दो शुबहात है, मैंने जो अब बताया ना कि क्या उनको समझ में नहीं आता, असल में उनके जहन में शुबहात है कुछ जिसको वो दलील बनाते हैं। पहली चीज़ वो ये कहते हैं, अच्छा जी जनाब तुम वहाबी हो, तुम ये कहते हो कि मस्जिद जो है वहाँ पे जहाँ पे कबर हो वहाँ पे नमाज नहीं पढ़नी चाहिए। तो आप बताएं कि आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के हुजरे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदफून थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हैं, अबू बकर भी हैं, उमर भी हैं, आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अपने घर में नमाज पढ़ती थी, तो क्या कब्रिस्तान में नमाज पढ़ती थी? तो भाई तुम क्या हदीसों को आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से ज़्यादा समझ गए हो? जी जवाब दे कोई प्लीज़। आयशा अपने घर में नमाज पढ़ती थी ना, आयशा के घर में ही रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, उनके घर में ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शेखैन की कब्रें थी। अभी जो मैंने सूरतें बताई इसमें तो ये दाखिल है। रिवायत है तबकात इब्न साद में भी आती है, मोहम्मद बिन कासिम फुकहाए मदीना में से रहमहुल्लाह, वो गालिबन शायद आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के भांजे थे, भती बहन के बेटे कौन होते हैं, भांजे, भांजे थे। मैं बहुत ज़्यादा इसमें जो है ना कन्फ्यूज हो जाता हूँ,
भतीजा भांजा नवासा नवासी साले पोती पोते, मुझे ये चीजें याद नहीं रहती। अच्छा है, तो मोहम्मद बिन कासिम रहमतुल्लाह जो है वो ताबीई में से थे और आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के भांजे थे। वो आए नबी आयशा के घर में तो उन्होंने कहा कि ऐ खाला जान मुझे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र दिखाइए, मुझे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र दिखाइए। तो रिवायत में आता है कि आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने जो है वो पर्दा उठाया, एक दूसरी जगह कहीं पर्दा उठाया और कहा कि ये है। अब दो चीज़ें यहाँ से पता चलती हैं। एक चीज़ तो ये कि आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने घर डिवाइड कर दिया था, ठीक है, और वो पोशीदा थी। और दूसरा ये कि वो भांजे जो हैं वो उनका यानी भांजे की खाला के घर आमदो रफ्त बहुत रहती है, उनको नहीं पता कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र उनके घर में क्या। और कोई बहुत बड़ा कोई बंगला नहीं था, छोटा सा हुजरा था, उसमें भी भांजे को नहीं पता कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र कहाँ है। पूछा तो बताया कि ये पीछे है देखो। तो इसका मतलब ये हुआ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र जो थी वो आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर में डिवाइड हो चुकी थी और वो दूर थी। तो आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जो है वो नमाज पढ़ रही थी, वो कब्र की तरफ नहीं कहलाई जाएगी, ठीक है। एक बात तो ये, तो एक शुबा तो ये है, इसका जवाब आपको दे दिया। दूसरी जो बात करते हैं वो ये कहते हैं, अच्छा जी तो मस्जिद नबवी में तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र है ना, तो वहां तो तुम नमाज पढ़ते हो, वहाबी हो तुम भी नमाज पढ़ते हो, तुम ही पढ़ते हो, हम भी पढ़ लेते हैं बहरहाल, तो फिर क्यों वहां पे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र है, फिर क्या जवाब है जी? जी हाँ, मस्जिद में दाखिल है, मस्जिद में दाखिल है, कौन गया है मस्जिद नबी बस। अच्छा, तो आपने देखा होगा कब्र है और फिर इसके बाद थोड़ा सा हिस्सा है जहाँ पे लोग नमाज पढ़े होते हैं, छोड़ते उनको भगा रहे होता है, वो फिर भी नमाज पढ़े होते हैं, देखा है ना, वो थोड़ा सा हिस्सा है। तो इसका इसका जवाब ये है कि इसका जवाब ये है कि ये घर आयशा का ही था रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर में मदफून है। आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का घर मस्जिद, देखें मैं ड्राइंग से आपको समझाता हूँ जी। जी हाँ, ये देखें, ये जो है ना वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र है। यहाँ से लोग सलामी देने जाते हैं और ये छोटी सी जो है मुसल्ला यहाँ पे देखा है आपने, जहाँ पे नवाज शरीफ की तस्वीर की खिंचती है नमाज पढ़ते हुए, यही मैंने देखा था उनकी तस्वीर को, पता नहीं क्यों यही यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे ज्यादातर जो ना पाकिस्तानी और बांग्लादेशी होते हैं, अरब नहीं होते, पता है, क्योंकि कब्र के साथ नमाज पढ़ने का मसला इनके साथ अटका है ना, पाकिस्तानियों के साथ। यहाँ पे आप देखेंगे बंगाली पाकिस्तानी इंडियंस होंगे, जो मुवाहिदीन होते हैं ना वो ज्यादातर यहाँ पे नहीं नमाज पढ़ते हैं। अच्छा मैं आपको बता रहा हूँ ना, बहरहाल तो, और ये गेट है, ठीक है, ये दरवाजा है, जिन्होंने विजिट किया तो ये खाका जहन में आ रहा है। अब जो है ये जो हिस्सा है ना ये 160 साल या 170 साल पुराना है, इससे पहले ये बाउंड्री थी, ठीक है, इससे पहले ये बाउंड्री थी, यानी ये मस्जिद है, मस्जिद नबी है और ये हुजरा आयशा है। तो क्या ये घर कहेंगे कि क्या ये कब्र मस्जिद नबी में है? हम ये कहेंगे कि ये हुजरा आयशा मस्जिद नबी से मुत्तसिल है, मुत्तसिल है, दाखिल नहीं है। अच्छा जी, फिर सवाल आएगा फिर यहाँ पे भी तो मुसल्ला है, यहाँ पे भी तो है, इसका क्या जवाब है? इसका जवाब ये है कि ये जो तौसी हुई ना यहाँ तक जो तौसी हुई ये वलीद बिन मलिक यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 80 की वफात के 80 साल बाद ये तौसी हुई, और उसमें ताबीन में सईद बिन जुबैर रहमतुल्लाह वगैरह ने इनकार किया कि आप ये ना करें, आप ये ना करें, लेकिन बहरहाल ये तौसी हुई। फिर भी ये जो चीज़ है ये हुजरा आयशा ही है रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, और ये जो पूरी चीज़ है ये मस्जिद है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मस्जिद नबी में नहीं है, क्योंकि आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का घर मस्जिद नबी में नहीं है, समझ आ रही भाई? मस्जिद का शेप यूं है, आप ये देखें मस्जिद का शेप जो है वो, अब आ गई समझ, ये मस्जिद है किस तरफ, यहां पे, यहां, यहां नहीं, बस यहां गेट है,
हाँ फिर सहन है, यहाँ सहन शुरू हो जाता है। हाँ वो तो सहन है ना, वो तो फिर वो तो आप वो देखें, वो तो मस्जिद के हुक्म में ऐसे आएगा कि जब सफे पूरी हो जाए। ये जैसे कि आप देखते हैं कि वहां पे जब हरम में सफे पूरी हो जाती हैं तो लोग वहां रोडों पे नमाज पढ़ रहे होते हैं। उसका मतलब ये थोड़ी कि रोडे जो है वो मस्जिद हरम है, बल्कि वो तो जब सफे लगना शुरू होती है तो फिर जब जहां तक कनेक्शन जारी रहेगा वो मस्जिद के हुक्म में सिर्फ उसी वक्त आएगी। समझ आ रही है बात? ये मुझे सही से इल्म नहीं है कि सहन को इन्होंने मस्जिद की नीयत में दाखिल किया या नहीं किया, ये मुझे मेरे इल्म में नहीं है, लेकिन आपको एक जनरल रूल बता रहा हूं। इमाम का मुसल्ला जो है वो यहाँ है, नहीं ये तो मजबूरी के तहत में दाखिल की गई ना ये तो। हाँ, ये तो देखे ना, पहले घर था फिर मस्जिद आई ना, और ये तो घर कब्र घर के अंदर है। ये बहुत सारा आप देखिए पूरी हिस्ट्री है, एक तरीके से रिकॉर्ड हो रही है। अगर कोई शख्स इस तरह की तावील करेगा तो ऐसे बनती नहीं है आज के दौर में। हाँ वलीद बिन मलिक, तो ये जो है ना, अगर कोई कहता है कि अच्छा ठीक है मैं ऐसे ही स्ट्रक्चर आज बनाऊंगा, तो मैं कहूंगा ये पूरी जो हिस्ट्री है ना वैसे ही फॉलो करो फिर आप, ठीक है? कि वो बुजुर्ग शख्स मरे हों और उनको आप दफनाने नहीं जा रहे हो, उनके घर में दफन हो, और यानी ये आप देखें ना एक सीक्वेंस चल रहा है, कोई नियतन तो नहीं हुआ ना, कोई इंटेंशनली तो ये स्ट्रक्चर नहीं बनाया गया, ठीक है? ये जरूरत की वजह से हुआ। हाँ बस मैंने आपको बताया ना, वहां उस पे कुछ ताबेईन ने इनकार किया उन पर, लेकिन बहरहाल उन्होंने किया। भाई आप देखें, जब नबी सल्लल्लाहु एक तरफ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाज़ह अहादीस है और एक तरफ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के 80 साल के बाद कुछ लोगों का फेल है, दलील क्या है? हदीस है या लोगों का फेल? ये इंतहाई बेवकूफ़ी और हमाकत है कि आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अहादीस मुबारक है, अलग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में आपकी जौजा मोहतरमा खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा फौत हुई, आपके चचा बहुत अजीज हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु फौत हुए, ठीक है? इसी तरह आप देखें आपके बेटे इब्राहिम रजी अल्लाह तआला अन्हु फौत हुए, कहीं भी कोई मस्जिद बनी है? कौन सी बेटी? रुकैया, वो फौत हुई रजी अल्लाह तआला अन्हा, उम्मे कुलसुम, ठीक है? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये इंतहाई हिमाकत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस को छोड़ के आप वलीद बिन मलिक के फेल जो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 80 साल बाद हुआ उससे आप दलील पकड़ रहे हैं। ये तो आप ख्वाहिशात पे आप अमल कर रहे हैं, दलील पे तो नहीं अमल कर रहे। सवाल ये है कि रेक्टिफिकेशन तो हो सकती थी, इतने साल इतने बार रूलर्स आए हैं, देखिए रेक्टिफिकेशन हो सकती थी उसमें जहां पे फितने का खदशा नहीं होता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबे को रेक्टिफाई कर सकते थे। काबा जो आज जिस पोजिशन जिस शेप में है वो ओरिजिनल शेप नहीं है। ओरिजिनल शेप क्या है? हतीम जो था वो एक साइड से ओवल शेप था, सर्कुलर शेप था, हतीम दाखिल था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो असल में कुफारे मक्का ने नहीं बनाया था, क्योंकि हलाल का पैसा खत्म हो गया था उनके पास, तो फिर कुफारे मक्का ने इसको स्क्वायर बना दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर ये लोग नए मुसलमान ना हुए तो मैं उसको इब्राहिम अलैहि सलाम के तर्ज पर जो है वो उसको दोबारा से रीबिल्ड करता, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक चीज छोड़ दी। यही वजह है कि बहुत से लोग कहते हैं कि जो है वो आज अगर गुंबद भी गिरा दिया जाए और ये सारी चीजें कर दी जाएं तो जो है वो फितना उम्मत मुस्लिमा जो है फितने का शिकार हो जाएगी। और बहरहाल उनके कुछ मसाइल होंगे मुझे नहीं पता, लेकिन मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि ये मसलहतों को देखा जाता है, इस तरह की मसलहतों को देखा जाता है। जब मफसदा ज्यादा हो तो फिर वो काम को छोड़ दिया जाता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनाफिकीन, पक्के कुफार से भी एक स्टेप ऊपर है ना, बदतरीन कुफार हैं मुनाफिकीन, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका कताल नहीं किया, उनको कत्ल नहीं किया। मसलहत थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोग ये ना कहें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथियों को कत्ल करते। तो कभी कभार ऐसी चीजें जो है मसलहत की बुनियाद पर छोड़नी पड़ती है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ही साबित है जी। हाँ वो अब्दुल्ला बिन जुबैर ने आगे ठीक किया था और फिर वापस से गिराया गया, तो ये एक हिस्ट्री है इसमें जी। तो ये बात समझ में आ गई, ये एतराज जो है वो बहुत दफा उठाया जाता है कि जी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र भी मस्जिद नबी में है। हम ये नहीं कहते, हम ये भी नहीं कह रहे कि मस्जिद आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा का घर मस्जिद नबी में। आप मुझे बताएं घर में ऐसी बहुत सारी चीजें की जाती हैं जो मस्जिद में नहीं कर सकते, सही है बात? अगर मस्जिद हुजरा आयशा मस्जिद का हिस्सा होती
तो फिर वो घर ना होता। घर में बहुत सारी ऐसी चीजें की जाती हैं जो मस्जिद में नहीं की जा सकती। मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, समझ में आ रही है ना बात? तो हुजरा आयशा ही था, मस्जिद नहीं थी, ठीक है। हाँ, औरतों के अपने मसले, मैं वही सारी बातें उसी में आती हैं जी। इयाकुम वल गुलू। अच्छा ये भाव, ये जो है यहाँ पे महजूफ है, यानी असल में इबारत यूं थी कि इत्तकी नफ्सका वल गुलू। तो जब फेल हजफ कर दिया गया तो फिर इसको जो है वो वल गुलू वा है, देखें ठीक है, मंसूब है। तो ये मफूल भी ही है, असल में मफूल भी ही है, इसका फेल हजफ किया है। जब फेल हजफ किया गया है तो वो इया का इस पर दलालत कर दी है कि, बहरहाल आगे की वैसे शायद पता नहीं आपने पढ़ी है नहीं पढ़ी है, तो ये आगे की वैसे कि जब मफूल भी ही आ जाए और फेल को हजफ कर दिया तो इया का ले आया ताकि इस पर दलालत की जाए कि यहाँ पे फेल महजूफ है। तो ये वाव जो है, आप क्या पूछ रहे थे, वाव क्या? हाँ नहीं, ये वाव कसम वगैरह का नहीं है, ये जो है ये वाव अतफ है, यानी इया का आई इत्तकी नफ्स का, अपने नफ्स को बचाओ, वल गुलुव व गुलुव से, अपने नफ्स और गुलुव को थोड़ा सा दूर रखो, ये मतलब है इसका। हाँ ये महजूफात चीजें यहाँ पे, ये मफूल भी बहस जब आप पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह आपको ये पता चलेगा। ये हलाल, जायज़, हराम, मुबाह, मुस्तहब, ये इस्तलाहात जो है वो उसूल फिक्र हैं आप लोगों का इस साल? अच्छा, तो इसमें अगर कंफ्यूज हैं तो आपको जो है बिल्कुल सिंप्लीफाई करके बता देता हूँ। हराम जो होता है वो ये होता है कि जिसके करने से इंसान को गुनाह मिलेगा, गुनाह का मुस्तहक होगा, और जिसके ना करने से इंसान सवाब का मुस्तहक ठहरेगा, ये होता है हराम। मुबाह वो होता है कि जिसके करने से ना सवाब का मुस्तहक है और जिसके ना करने से ना गुनाह का मुस्तहक है। फर्ज या वाजिब वो होता है जिसके करने से सवाब का मुस्तहक होता है और जिसके ना करने से गुनाह का मुस्तहक होता है। मुस्तहब या सुन्नत इसको कहते हैं कि जिसके करने से सवाब का मुस्तहक होता है और जिसके ना करने से गुनाह का मुस्तहक नहीं होता, समझ आ रही बात है। और मकरूह उसको कहते हैं कि जिसके करने से गुनाह का मुस्तहक नहीं होता और जिसके ना करने से सवाब का मुस्तहक होता है। हाँ, ना करना बेहतर है जी। हराम, नाजायज, तहरीम, ये सब एक ही चीज है, ठीक है। तो ये बाब मुकम्मल हो गया, इसमें से कुछ बाकी है? अच्छा, एक हदीस बाकी है जी, हदीस बाकी है। अभी ये जो आ रहा है ना हदीस के बाद पढ़े कि ये शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह का कलाम है आपके पास, क्या है? उर्दू वाली किताब में पढ़े, हदीस के फौरन बाद है, आखिरी लम्हात में मना फरमाया, वक़त फ़क़द नहा अनहु फी आखिरी हयाती। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस काम से, यानी किस काम से, कब्रों को मस्जिद बनाने से मना फरमा दिया अपनी आखिरी हयात में। सुम इन्नहु लअना, फिर बेशक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत की, वो हुआ फिस सियाक, इस हाल में कि वो हालत निज़ाम में थे। मन फ़अलहु, जिस जो शख्स ये करता है उस पर लानत की है। लानत करने का मतलब क्या है? अल्लाह ताला से दुआ करना कि अल्लाह ताला इसको अपनी रहमत से दूर रख। वस्सलातु इंदहा मिन ज़ालिक, और इसी तरह जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है नमाज पढ़ने का कब्रों के पास। वअल्लम युबना मस्जिदुन, और वअल्लम युबना मस्जिदुन, और ये कि उस पर मस्जिद ना बनाई जाए, ठीक है। ये आप पढ़ लें, ये हमने जो है वो इसके बारे में बात कर ली है, इसको ये मसला जो है वो समझा दिया। मकसद ये जो कलाम जो है वो इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह का कलाम है जी। हाँ, आखिर तक, यानी जो इलतिल अर्दु मस्जिदन व तुहूरा। अब देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया यहाँ पे कि जमीन जो है, जमीन पूरी की पूरी जमीन मेरे लिए मस्जिद बना दी गई है। अब यहाँ पे मस्जिद इस्तिलाही माना में है, लोग भी माना में इस लाई माना में, तो हर जगह तो मस्जिद नहीं है ना, देख रहे हैं नहीं है, ये मस्जिद नहीं है, लेकिन नमाज की जगह है।
यानी हर जगह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला ने इस पूरी जमीन को सजदे की जगह बना दी, कहीं भी आप नमाज पढ़ सकते हैं, सिवाय इल्ला अल मकबरा वल हमाम। हदीस में आता है, यहाँ पे नहीं है लेकिन दूसरी हदीस में रिवायत अल्फाज मौजूद है कि पूरी जमीन जो अल्लाह के अल्लाह ताला ने जो है वो मस्जिद बना दी है सिवाय कब्रिस्तान और बाथरूम टॉयलेट्स। और एक हदीस में आता है कि अपनी नफली नमाज का कुछ हिस्सा घर में रखो और उसको कब्रिस्तान ना बनाओ। इसका मतलब ये हुआ कि कब्रिस्तान में नमाज नहीं पढ़ी जा सकती। इस हदीस से ये फायदा हो रहा है कि कब्रिस्तान रब्बाना इन्नी अस्कंतु मिन ज़ुर्रियती, क्लास अभी शुरू हुई है, परेशान ना हो। इस्माइल को यहाँ छोड़ा कहाँ पे, मक्का में, और छोड़ने के बाद कहा कि अस्कंतु मिन, ऐसी ज़मीन पर जो ज़रा वाली नहीं है। तो मैंने ये कहा था कि बाकी औलादें और हजरत इसहाक जो थे वो शाम में थे, टोटल 8 औलादें थी। आनी ने फतुल कदीर में लिखा है इनके 8 बेटे थे, 2 का हमें नाम पता है और ज़ाहिर ये मालूम होता है 2 का। कल कहा था शेख अब्दुलरहमान बिन नासिर असादी की जो किताब है तफसीर सादी, उन्होंने भी यही लिखा है कि उनके दूसरे बेटे, ठीक है जी, नमाज इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी हाजर और इस्माइल अलैहिस्सलाम को इस जगह पे छोड़ा, हरम के पास छोड़ा, मक्का में छोड़ा, और फिर अल्लाह से ये दुआ की और उसके बाद ये भी कहा रब्बना इन्नका तअलमु मा नुख्फी वमा नुअलिन, ऐ हमारे रब इन्नका तअलम, तू जानता है, मा नुख्फी वमा नुअलिन, जो हम छुपाते हैं जो ऐलान करते हैं, वमा यख्फा अलल्लाह मिन शैइन, और नहीं है अल्लाह पे कोई चीज़ भी मख्फी, फिल अर्दी वला फिस समाई, न जमीन में न आसमान में। जी आवाज़ आ रही है ऑनलाइन? जी अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहब ली अलल किबरी इस्माईल व इसहाका, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। यहाँ तमाम का तर्जुमा क्यों किया हमने? अलिफ लाम की वजह से। अलिफ लाम कौन सा है यहाँ पे? मारफा का होगा तो फिर होगा ख़ास तारीफ़ अल्लाह के लिए, लेकिन हमने तर्जुमा किया तमाम तारीफ। यहाँ अलिफ लाम कौन सा है? नहीं, इस्तिग़राक वाला, इस्तिग़राक अल्लज़ी यस्तग़रिक जमी, सबको शामिल कर ले, अल्लज़ी वहब ली, जिसने मुझे अता किया, आलल की बरी बुढ़ापे में, कौन अता किया? पहले इस्माइल अता किया, फिर इसहाक अता किया, इन रब्बी लसमीउद दुआ, बेशक मेरा रब दुआओं को सुनने वाला है, बेशक मेरा रब दुआओं को सुनने वाला है। यानी बुढ़ापे में भी इनको औलाद की ख्वाहिश हुई तो इन्होंने क्या किया? दुआ मांगी। अच्छा, ये हो सकता है इनकी जवानी में औलाद हो, हाँ, वो जो बाकी औलादे हैं और ये बुढ़ापे की हों, बस ये वाजे नहीं है हमें कि ये औलाद कब हुई, क्योंकि ये तो उस वक्त बच्चे थे और पहले ये हुए फिर इसहाक हुए और उसके बाद, जी उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद इसहाक हुए और वो बाकी बच्चे कब हुए, किस तरह? अल्लाह आलम। बहरहाल इमाम शौकानी लिखे, जी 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 जी, इन रब्बी लसमीउद दुआ, बेशक अल्लाह दुआओं को सुनने वाला है, तभी इनको बुढ़ापे में औलाद की ख्वाहिश हुई। बुढ़ापे में औलाद की ख्वाहिश होना कोई बुरी बात नहीं है, हो सकती है कोई, जी मैं वही कह रहा हूँ कि अगर आज भी किसी को बड़ी उम्र में औलाद की ख्वाहिश हो तो मजाक नहीं बनाना चाहिए, हो रही है, हो सकती है औलाद की ख्वाहिश, इसमें कोई मसला नहीं है। अलिफ लाम की अकसाम है, एक अलिफ लाम होता है मारफा का, एक अलिफ लाम होता है जिन्स का, फिर अलिफ लाम जिन्स की भी अलिफ लाम जिन्स का होता है, फिर एक अलिफ लाम होता है अहद का, अलिफ लाम अहद की फिर 2 टाइप्स होती हैं, और एक अलिफ लाम इस्तग़राक का होता है। पढ़ेंगे आप लोग इंशाल्लाह। रब जालनी मुकीम सलाती, अल्लाह मुझे बना दे नमाज कायम करने वाला, मुमिन ज़ुर्रियती, और मेरी औलाद में से। आप देखें, उन्होंने कहा जी मैं अपनी औलाद को छोड़ के जा रहा हूँ विवाद इन गैर इसी ज़रा इन, जहाँ ना पत्थर है ना पौधा ना खाने की कोई चीज़ है, लेकिन दुआ वहाँ किस चीज़ की अल्लाह ली उकीम सलात, इसलिए छोड़ो उन्हें नमाज पढ़ लें, नमाज कायम करने वाले हों। पता ही चलता है ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ इंसान की नमाज है। क़यामत के दिन जो सवालात होंगे उनमें सबसे पहला सवाल नमाज का होगा, अगर नमाज सही है तो सब चीज़ सही है, अगर नमाज, जिनकी नमाजें अच्छी नहीं होती उनकी ज़िंदगी भी अच्छी नहीं होती। आज आप देखें, आप अपनी नमाजों को अपनी ज़िंदगियों में सुकून चाहते हैं,
या वो लोग जिनको नमाज सुकून नहीं देती उनको चाहिए नमाज सुकून से पढ़ें, नमाज को सुकून के साथ पढ़ना चाहिए। जब नमाज को सुकून के साथ पढ़ेंगे, खुशू खुदू के साथ पढ़ेंगे, देखेंगे खुद ही इंसान के अंदर एक तब्दीली आ जाएगी। खुशू कैसे आता है? हाँ, नमाज में तवज्जो से। कैसे तवज्जो लाएं नमाज में? क्या एहतमाम? हाँ, वक्त से पहले अपने आप को तैयार करना शुरू कर दें। जरूरी नहीं है भागम दौड़ी में हमेशा जाके नमाज पढ़ें, कभी कभी कोई ऐप नहीं है, मसला नहीं है, लेकिन कोशिश करें नमाज के लिए तैयारी करें। जब इंसान तैयारी करता है तो बेहतरीन होता है। नंबर टू, खुशू खुशू के साथ कब पढ़ेगा? जब नमाज में एंट्री बेहतरीन होगी, जब अल्लाह अकबर कह के नमाज में दाखिल होगा, ये सोच के दाखिल होगा कि मैं अल्लाह के सामने होने जा रहा हूँ, मैं शहनशाह के सामने खड़ा होने जा रहा हूँ, बादशाहों के बादशाहों के सामने खड़े होने जा रहा हूँ, मैं दुनिया के किसी प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट के आगे खड़ा। क्या हालत होती ये तो तमाम प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टरों का भी मालिक है, राजिक है, खालिक है, मुदब्बिर है, दिन और रात में उनकी भी उनका नसीब पलटने वाला है, तो उसके सामने खड़े होकर इंसान की क्या हालत होती। और तीसरा बातें तो खैर खुशबू के तो बहुत जराए हैं, कैसे इंसान खुशबू हासिल कर सकता है? समझ के साथ पढ़ें, नमाज का तर्जुमा आना चाहिए, और ये भी इंसान को होना चाहिए कि इंसान आखिरी नमाज पढ़ रहा है। नमाज में खुशबू तब आएगा जब इंसान अल्लाह के नबी की हदीस है, जब तुम में से कोई शख्स नमाज पढ़ने खड़ा हो तो ऐसे खड़ा हो जैसे वो उसकी अलविदाई नमाज है, बस अभी आखिरी वक्त है उसका। जब आखिरी नमाज पढ़ेगा कितना खुशू आएगा। सहाबा ताबईन का खुशू क्या कमाल का था। उन्होंने कहा कि तीर निकालना है तो नमाज में निकाल लो। एक सहाबी थे उरवा बिन जुबैर, उनकी टांग काटनी पड़ी, उनकी ताबी थे नहीं उरवा बिन जुबैर ताबी थे हाँ ताबी थे, इनकी टांग काटनी पड़ी। तो जब टांग काटनी पड़ी तो उस जमाने में आपका कोई सुन का इंजेक्शन तो नहीं था, ये तो अब जाके आए कि आपने कोई चीज़ सुन की अब उसकी तकलीफ महसूस नहीं होती। तो उनकी जब टांग काटने का वक्त आया, उन्होंने कहा जी आप शराब पी लें ताकि आपका दिमाग थोड़ा सा गुम हो जाए और आप कोई तकलीफ महसूस ना हो। तो उन्होंने कहा नहीं भाई, हराम काम की तरफ मैं नहीं जा सकता। फिर क्या करें? कहा फिर एक काम ये करो, मैं नमाज पढ़ता हूँ, जब मैं नमाज पढ़ाऊँ फिर तुम ये काटना शुरू कर दोगे। कहते हैं जब उरवा बिन जुबैर नमाज पढ़ने खड़े हुए, नमाज पढ़ के सजदे की हालत में गए, सजदा करने लगे, तो उन्होंने उस टांग को काटना शुरू किया, आरे से टांग काटना शुरू की। जब टांग काटते रहे तो खून के फवारे निकलना शुरू हो गए। उरवा बिन जुबैर नमाज पढ़ते रहे, हिले नहीं, आवाज़ तक नहीं निकली, खून निकल रहे, फवारे निकल रहे, टांग कट रही है, लेकिन उरवा बिन जुबैर नमाज पढ़ रहे। नमाज पढ़ते हुए खून को रोकना था, बहता हुआ तो नहीं छोड़ सकते, इंसान मर जाएगा अगर खून नहीं रोका। तो ज़माने का तरीका यह था कि जब खून को रोकना होता था तो गरम खौलता हुआ तेल लिया जाता था और उस जगह पे फेंका जाता था ताकि वो जल जाएं, वो आते हैं या वो जो छटियाने हैं जो वेन्स हैं वो जल जाएं, जल के आपस में चिपक जाएं, खून रुक जाए। तो उरवा बिन जुबैर का खून रोकने के लिए वो दहकता हुआ खौलता हुआ खून, कभी एक छींट आ जाए हम पे तो क्या हाल होता है, इंसान हिल जाता है। तो वो गर्म खून उनके पाँव पर डाला गया, फिर इस तकलीफ की शिद्दत से वो बेहोश हो गए। फिर जब उठे उनका पांव उनके सामने लाया गया, और फिर वाकया फिर आखिर तक है। गर्ज ये कि ये कब हुआ? क्या हाँ, अल्लाहुम्मा लकल हम्दु इल्ला रज़ीता, अल्लाह आलम, मेरे इल्म में नहीं है, मैं देख लूंगा इंशाल्लाह। बहरहाल नमाज की हालत ये होनी चाहिए। सलफ में से या हमारे बुजुर्गों में से ऐसे लोग मिलते कि नमाज पढ़ने खड़े हुए, बारिश हुई, बारिश खत्म हो गई, सलाम फेरा, देखा गीले हो रहे हैं, पूछा भाई मैं गीला क्यों हो रहा हूँ, किसने पानी फेंका है? कहा अब्बा जान आप नमाज पढ़ने खड़े हुए थे, बारिश हो गई, इस दौरान वो नमाज पढ़ते गए, बारिश हो गई, खत्म हो गई, महसूस नहीं हुआ कि भाई कुछ हुआ है मेरे साथ। अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला हमें भी ऐसी नमाजें नसीब फरमा दे। रब जालनी मुकीम सलाती व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ, अल्लाह मेरी इस दुआ को कबूल कर ले। दुआ आई आखिर में क्या है? दुआई, अल्लाह मेरी इस दुआ को कबूल कर ले। पता ही चलता है दुआ करने के बाद दुआ की कबूलियत की भी दुआ करनी है। इतना मोहताज है इंसान, ये नहीं बस मैं तो अल्लाह से मांगने अल्लाह देगा, नहीं, दुआ किए दुआ के कबूल करने का भी मोहताज है। अमल किया, अल्लाह इस अमल को कबूल कर ले। काबा बनाया, इतनी बड़ी इबादत की, इबादत करने के बाद भी अल्लाह क्या किया? अल्लाह इसको हमारे पास से कबूल कर ले। दुआ मांगी, दुआ के बाद क्या? अल्लाह इस दुआ को तो खास तौर पर कबूल कर ले। क्या? अल्लाह मेरे मेरी जरूरत को नमाज का कायम मुकीम बना दे, इस खास दुआ को तू जरूर कबूल कर लियो। ये खास दुआ को उन्होंने खास करके कहा कि इसको जरूर कबूल कीजिए। रब्बना अग़फिर ली, अल्लाह मुझे भी माफ़ कर, वली वालिदैया और मेरे वालदैन को भी माफ़ कर। अब वालदैन जो थे वो क्या थे? वालिद गैर मुस्लिम थे। तो ये दुआ क्यों मांगी उन्होंने, जब गैर मुस्लिम में दुआ नहीं मांगी जा सकती?
उस वक्त हुक्म नहीं आया था, इनको पता नहीं था गैर मुस्लिम के लिए दुआ नहीं मांगी जा सकती, तो अल्लाह मुझे माफ़ कर और मेरे वालदैन को, वलिल मोमिनीन और तमाम मोमिनीन को, यौमा यकूमुल हिसाब उस दिन जिस दिन हिसाब कायम होगा, वला तहसबनल्लाह गाफिलन और नहीं समझना गुमान करना वाली जिंदगी गुजारें, हो सकता है इस दुनिया में बड़े आसाइश और आसानियों वाली जिंदगी गुजारें, बड़े ठाट में रहने की आदत हो जाए, जुल्म करते रहें और लोग इनकी पूजा करते रहें, दुनिया में तो बच जाएंगे, लेकिन ला तहसबनल्लाह गाफिलन अम्मा यअमलुज ज़ालिमून, ये मत समझना अल्लाह गाफिल है, इन्नमा युअख्खिरुहुम उस दिन तक इनको मोहलत दे रहा है, लियौमिन उस दिन के लिए, तशख़्सु फ़ीहिल अब्सार जिस दिन आंखें फटी की फटी रह जाएंगी, आंखें बिल्कुल ऐसी हो जाएंगी, वो इतना हौलनाक और वो इतना ख़तरनाक दिन होगा कि इंसान की आंखें खुली खुली रह जाएंगी। आज दुनिया में भी आपको कोई इंसान को सदमा पहुंचे तो अक्सर क्या होता है, आंखें खुल जाती हैं, आंखें नहीं झपकता इंसान, तो बहुत शदीद डिप्रेशन हो, बाज़ औक़ात इंसान हैरत से स्टिल हो जाता है, तो दुनिया में ऐसे होता है, आखिरत की जब मामला इंसान देखेगा तो क्या हाल होगा इंसान का। मुहतईना मुकनई रुसिहिम ला यर्तद्दु इलैहिम तरफहुम, मुहतईन क़यामत के दिन मुहतईन तेज दौड़ने वाले होंगे और अपने सरों को ऊपर उठाने वाले होंगे, ला यर्तद्दु इलैहिम तरफहुम उनकी निगाह उनकी तरफ नहीं लौटेगी, व अफ़इदतुहुम हवा उन और उनके दिल खाली होंगे, यानी वो हालत बताई जा रही है, तेज दौड़ रहे होंगे, एक अफरा तफरी का आलम होगा, यानी अपने सरों को उठाए भाग रहे होंगे, यानी एक मिसाल के तौर पर कि एक परेशानी के आलम में दौड़ रहे होंगे। अम्मा आयशा ने पूछा था ना, नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि क़यामत के दिन सब लोग बरहना होंगे, अम्मा आयशा ने पूछा क्या एक दूसरे को देखेगा नहीं, कहा आयशा वो वक्त दिन नहीं होगा जिस दिन किसी को अपने से अलावा किसी तरफ देखने की फुर्सत भी मिलेगी, होश भी होगी, अपना ही नफसा नफसी का आलम होगा, तो क़यामत का दिन ही होगा। दुनिया में भी इंसान पे कोई मुसीबत आ जाए, इंसान नहीं देखता भाई सामने कौन है, वो अपने आप को पेश कर देता है। अक्सर आपने हादसा देखे होंगे, खवातीन बापर्दा बाहिजाब होती हैं, लेकिन कोई हादसा आ जाए तो अक्सर उनका हिजाब भी हट जाता है, बेपर्दगी भी हो जाती है, और उसमें किसी नामहरम का सहारा लेना हो तो वो भी लेती हैं, उसके गले में हाथ भी डालती हैं, उसके गोद में भी चढ़ती हैं, क्यों? क्योंकि उस वक्त कोई ऑप्शन नहीं होता, उस वक्त परेशानी का आलम ये होता है, कुछ भी करके अपनी जान बचाना होता है, ये आलम तो उससे कहीं ज़्यादा होगा, कहीं ज़्यादा बड़ा होगा, इंसान को अपनी दूसरों या अपनी फिक्र नहीं होगी, ला यर्तद्दु इलैहिम तरफहुम नज़र अपनी तरफ भी नहीं जाएगी, अफ़इदतुहुम हवा दिल हवा होंगे, व अन्ज़िरिन्नासा यौमा यातीहिमुल अज़ाब और लोगों को डरा दीजिए उस दिन से जिस दिन अज़ाब आएगा, फ़यकूलुल्लज़ीन ज़लमू और वो कहेंगे जिन्होंने ज़ुल्म किया, रब्बना ए हमारे रब, अख़िरना हमें मोहलत दे दे, इला अजलिन करीब एक मोहलत एक करीब वक्त तक मोहलत दे दे, अल्लाह अब हमें लौटा दे, नुजिब दावतक अल्लाह हम तेरी दावत का जवाब देंगे, वनत्तबिअर रुसुला और तेरे रसूल की क्या करेंगे इत्तबा भी करेंगे, अल्लाह अभी हमने अज़ाब देख लिया अब हमें थोड़ी मोहलत दे दे। कहा अवलम तकूनु अक्समतुम मिन कबलु मा लकुम मिन ज़वाल और तुमने इससे पहले क्या कस्में नहीं खाई थी, मा लकुम मिन ज़वाल कि तुम्हारे लिए कोई भी ज़वाल नहीं, इससे पहले भी तुम बातें किया करते थे, अब तुम्हारे लिए इससे कोई हटना नहीं है। अच्छा यहाँ एक सवाल है, नुजिब क्या सीखा है, जमा मुतकल्लिम तो वो तो मरफू होता है, ये साकिन क्यों है, मुजारे की वजह से, कौन सा मुजारे की वजह से, यहाँ या इल्लत का गिर गया है, नुजीबू था नुजिब हो गया, क्यों गिर गया भाई, इल्लत के उसूल नहीं पड़े, साकिन हो गया ना इसलिए गिर गया, साकिन क्यों है ये सवाल है, चले मैं आसान कर देती हूँ, साकिन क्यों है। अच्छा फिर आगे है नत्तबे, होना तो चाहिए था नत्तबेउ रुसुला, तो ये कसरा क्यों आ गया इनके नीचे, क्योंकि ये भी साकिन था, साकिन को अगले साकिन से मिलाएंगे तो कसरा लाएंगे, लेकिन ये साकिन क्यों था, चले जरा तहकीक करके आइएगा।
अवलम तकून अक्सम तुम मिन कबलू, कैसे पहले तुम कस्में नहीं उठाया करते थे कि ज़ाहिर आखरत का ज़ावा में नहीं मिलेगा, मालकुम मिन ज़वाल, अब कोई मुंतकिल होना वापस जाना नहीं है। वसकंतुम फी मसाकिनिल लदीना ज़लमू अनफुसकुम, और तुम उन लोगों के रहने की जगहों में रहते थे जिन्होंने अपनी जानों पर ज़ुल्म किया। वतबैन लकुम कैफ फअलना बिहिम, अब तुम्हें वाज़े हो गया या तुम्हें वाज़े हो गया था कैफ फअलना बिहिम कि हमने उनके साथ, तुम जहाँ रहते थे तुम्हें नहीं पता तुमसे पहले तुम्हारी कौमें कैसे रहती थी उस जगह, और हमने ये भी बताया तुमको कि उनके साथ हमने क्या किया। वज़रबना लकुम अल-अम्साल, और हमने तुम्हें मिसालें भी दीं। वक़द मकरू मकरहुम वइंदल्लाहि मकरहुम, उन्होंने भी चालें चली और उनकी चालों का सिला उनको अल्लाह की तरफ से ही मिलेगा। व इनकान मकरहुम लितज़ूल मिनहुल जिबाल, और इनकी तदबीरें नहीं, दो माने इसके, इनकान मकरहुम, पहले तर्जुमा करता हूँ फिर तफसील से बताऊंगा, इनकान मकरहुम लितज़ूल मिनहुल जिबाल, इनकी तदबीरें ऐसी नहीं थी, हरगिज़ ऐसी नहीं थी कि इससे पहाड़ टल जाएं। यहाँ इन जो है ये नाफिया है, दो माना है, इन नाफिया है, इसका माना यह है कि नहीं थी इनकी तदबीरें कि जिससे पहाड़ टल जाएं, यानी ये तदबीरें तो करते थे मुसलमानों के खिलाफ, लेकिन मुसलमानों का ईमान तौहीद इतनी पुख्ता थी कि वो पहाड़ की तरह मजबूत थी कि इनकी तदबीरें जितनी भी मजबूत हो जाएं वो पहाड़ जितने मजबूत अकीदे को नहीं हिला सकी, ना हिला सकती थी। एक माना तो ये है अगर इन नाफिया का हो, अगर इन तहकीक का हो, आसान अल्फाज में, असल तो ये इन है, इन मुखफ़फ़ा अनिल मुसक्कला, जैसे इन होता है ना इन्ना, इन्ना के माना में होगा ये, तो इन्ना मुसक्कल है, सकील है, तशदीद आया हुआ इसमें, तो इसको मुखफ़फ़ करेंगे तो तशदीद हटा देंगे, तो इन मुखफ़फ़ अनिल मुसक्कला हो गया ये, कि इन माना में है इन्ना के वह इन्ना हु कान मकरहुम, फिर हु ज़मीर भी लाई जाएगी शान की, कि बेशक शान ये है कान मकरहुम लितज़ूल मिनहुल जिबाल, शान ये थी कि इनका जो मकर था ना ये इतना शदीद था, इतना ख़तरनाक था कि ये पहाड़े भी तोड़ के फेंक सकता था, लेकिन फिर भी पहाड़ वाले हटे नहीं, डटे रहे, हिले नहीं, फिरे नहीं, बल्कि मजबूती के साथ खड़े रहे। हक वही होता है कि जो खड़ा रहता है, हक वाले भी वही होते हैं जो डटे रहते हैं। हल्की हवाओं से तो हर कोई दौड़ के भाग जाता है, चलती लहरों से तो हर कोई मुतासर हो जाता है, लेकिन हक के मोमिन वो होता है जो लहरों को चीरता हुआ आगे बढ़ता है, लहरों के खिलाफ आगे बढ़ता है, लहरों का सामना करता है, तो मोमिन भी वही है। फला तहसबनल्लाह मुखलिफ वादिही रुसुला, हरगिज़ गुमान ना कर कि अल्लाह अपने रसूलों से अपने वादे के खिलाफ करने वाला है। अल्लाह ने वादा किया इनको अजाब देगा, तुम ऐ रसूल सब्र करो, इनका आखिरत में यही सिला होना है, और अल्लाह का वादा तो पूरा होने वाला है। इन्नल्लाह अज़ीज़ुन ज़ुंतिकाम, अल्लाह गालिब भी है और इंतकाम लेने वाला भी है। अच्छा यहाँ देखें, अल्लाह का जो लफ्ज़ है ज़ुंतिकाम है, क्या है ज़ुंतिकाम, इसका फ़ाइल क्या आता है इंतकाम का, मुंतकिमुन। देखें क्या अल्लाह के असमा में कोई मुंतकिम है लफ्ज़ है, दिखाएं, दिखाएगा मुझे, फिर बात करेंगे। यौम तुबद्दलुल अर्दु गैरल अर्दी वस्समावातु वबरज़ु लिल्लाहिल वाहिदिल क़हार, उस दिन बदल दी जाएगी ज़मीन गैरल अर्ज़, जो आज की ज़मीन है इसको तब्दील करके दूसरी ज़मीन ले आई जाएगी, आसमान भी तब्दील हो जाएंगे, यानी सब खत्म हो जाएगा, सब खत्म करके नया सेटअप लगाया जाएगा। वबरज़ु लिल्लाहिल वाहिदिल क़हार, और फिर ये सब जमा हो जाएंगे एक वाहिद अकेले क़हार ग़ालिब और ज़बरदस्त अल्लाह के सामने। वतर अल मुजरिमीन यौमइज़िन मुकर्रनीन फिल असफाद, और उस दिन तुम मुजरिमीन को देखोगे मुकर्रनीन फिल असफाद, वो जंजीरों में जकड़े होंगे, या कह लीजिए एक जंजीर में जकड़े होंगे। कैसे, एक लड़ी होगी, जैसे आज कोई हार होता है उसमें मुख्तलिफ बीड्स होती हैं, तो इसी तरह ये एक जंजीर में मुख्तलिफ मुजरिमीन एक ही जंजीर में लाइन से लगे हुए होंगे। सराबीलहुम मिन क़तरानिन वतख़्शा वुजूहुहुम नार, सराबीलें उनकी जो कमीज़ें होंगी ना, कमीज भी कौन सी लंबी, सिरबाल लंबी कमीज जो पाँव तक जाती है, उनकी जो कमीज़ें होंगी वो कतरान की होंगी। कतरान का तर्जुमा क्या आप लोग के पास, गंदक, एक तर्जुमा इसका गंदक भी किया गया है, तारकोल भी किया गया है, कई मानों का खुलासा यह है कि ऐसा मादा होगा जो इंतहाई बदबूदार होगा और इंतहा दर्जे की आग को फौरन पकड़ने वाला होगा, इंतहाई एक्सप्लोसिव होगा, फ्लेमेबल होगा, इनफ्लेमेबल या फ्लेमेबल, इनफ्लेमेबल होगा, फ्लेमेबल होगा। गंदक में भी यही होती है, गंदक तो आपके इसमें डलता है ना ये पटाखों में, वो भी फट जाता है फौरन।
काला होगा, ऐसा मादा होगा जो फौरन आग पकड़ लेगा। इनकी जो कमीजें होंगी वो इस मटेरियल की होंगी, फौरन फौरन आग पकड़ेगा, काला होगा, बदबूदार होगा, ये उनकी सजा होगी। वतगशा वुजूहुमुन नार, और इनके चेहरों को आग ढापे होगी। तो जब आग लगेगी और चेहरों तक जाएगी, क्या पहले चेहरे के अलावा का हिस्सा नहीं जला होगा, पूरा जिस्म जलेगा, यहाँ तक कि चेहरे भी जल जाएंगे, पूरा जिस्म जल जाएगा। यज़ियल्लाहु कुल्लु नफ्सिन मा कसबत, ताकि जज़ा दे हर नफ्स को जो उसने कमाया। इन्नल्लाहा सरीउल हिसाब, अल्लाह ताला बहुत जल्द हिसाब लेने वाला है। हाज़ा बलाग़ुन लिन्नास, ये क्या है, लोगों के लिए एक पैगाम है, एक मैसेज है लोगों के लिए। वलियुनज़रु बिह, ताकि इस लोगों को डराया जाए। वलियअलमु, ताकि वो जान लें। अन्नमा हुवा इलाहु वाहिद, जान लें भाई इस कायनात का एक ही इलाह है, कोई तीसरा चौथा छठा 300वां 360वां कोई रब नहीं है। तस्लीस का अकीदा, ट्रिनिटी का अकीदा कोई अकीदा नहीं है। वली यद्दक्कर उलुल अलबाब, और अकल वाले, उलुल अलबाब अकल वाले, लियद्दक्कर नसीहत पकड़े। वाखर दावाना अन अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुक व अतूबु इलैक। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد حدیث کے مسائل رہ گئے تھے تو وہ مسائل نوٹ کر لیں نمبر ایک پہلا مسئلہ ہے اسلام میں خودکشی کرنا حرام ہے اسلام میں خودکشی کرنا حرام ہے نمبر دو इंसान को अपनी जान पर कोई इख्तियार नहीं है, इंसान को अपनी जान पर कोई इख्तियार नहीं, इस जान का मुख्तार व मालिक सिर्फ अल्लाह है जी। नंबर तीन, इंसान को अपनी जान खत्म करने का शरअन कोई हक नहीं, हक नहीं, हत्ता कि शरीयत ने तो मौत की तमन्ना करने से मना किया है। हालांकि आप जानते हैं कि मौत से ही अल्लाह से मुलाकात होगी, मौत के बाद ही जन्नत मिलेगी, लेकिन फिर भी ये नहीं इजाजत कि आप मौत की तमन्ना करें। हाँ, अगर कोई शख्स बहुत ज्यादा किसी मुसीबत से दो चार है तो उसे एक दुआ पढ़ने का कहा गया, अल्लाहुम्मा अहयिनी मा कानतिल हयातु खैरल्ली व तवफ्फनी इदा कानतिल वफातु खैरल्ली, अल्लाह जब तक जिंदगी बेहतर है तो जिंदा रख, और जब ये जिंदगी बेहतर नहीं है, मौत बेहतर है, तो मुझे मौत अता फरमा। बहुत मजबूरी में अगर कोई कहना है तो ये अल्फाज कह सकते हैं जी। अच्छी मौत की तमन्ना है, वो ये नहीं होती कि मुझे खत्म कर दे, बल्कि अच्छी मौत की तमन्ना तो कर सकते हैं, जैसे अल्लाह हुस्ने खात्मा अता फरमा, ये अच्छी मौत की तमन्ना है। और अच्छी मौत का हरगज ये माना नहीं है कि आप खुतबा देते हैं मिंबर पर फौत हो जाएं, जैसे अब देखा आपने ये क्या एक्टिंग की गई, अंदाजा लगाएं। हाँ, वही कह रहा हूं मैं, टिकटॉकर की इस लानत ने दीन को मजाक बना दिया। दो केसेस इस तरह के हो चुके हमारे यहां और बाहर में, एक बंदा सिर्फ अपनी वीडियो को वायरल करने के लिए सजदे में वो मौत की एक्टिंग की उसने, और ऐसी चीजें हमारी कौम तो सुभान अल्लाह क्या मौत है। अब ये जो अभी वायरल हो रही है, ये खुतबा देते हुए 30-35 सेकंड की ला उसने और ला इलाहा इल्लल्लाह उसने पढ़ा, यानी हदीस पढ़ी, इसका माना ये है कि इंसान ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ रहा हो और वो नीचे उसके टिकटॉकर का लोगो चल रहा है वो, और बाद में पता चला अभी भी जिंदा है वो, यानी वो सिर्फ तशहीर थी, वो बिल्कुल वो सिर्फ वो तशहीर थी, अकेला ही था इसलिए। हाँ, ये अंदाजा लगा दीन की, ये वो कर दिया हमने। ये एक इस्तरारी कैफियत है और वो और चीज है, ये जब कोई ऐसा मामला होते है कि इस्तिस्नाई हुक्म होता है ये जी। नंबर चार, मुसीबत के वक्त सब्र करना
इंसानी अजमत की दलील है, इंसानी अजमत की दलील है। इसी वजह से मुसीबत के वक्त रुखसार पीटना, सीना को भी करना और नोहा करने से सख्ती से मना है। ये इम्तिहान होता है ना आपका, आप मुसीबत में हैं तो ये इम्तिहान है आपका, सब्र करते हैं या नहीं करते। नबी सल्लल्लाहु ने एक औरत को जन्नत की बशारत दी थी, किस वजह से? उसने मुसीबत पर सब्र करने, बीमारी पर सब्र करने का वादा किया था, है ना। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, अता रहिमहुल्लाह ताबी को, मैं तुम्हें एक औरत दिखाता हूँ, ये जो बूढ़ी औरत जा रही है ना, काले कलर की बूढ़ी औरत, ये जन्नत ही है। हुआ ये था कि इसने अल्लाह के रसूल से आकर कहा था कि मुझे मिर्गी का दौरा पड़ता है, मैं गिर जाती हूँ और मेरी चादर खुल जाती है, लिबास का पता नहीं चलता, तो अल्लाह से दुआ कर दीजिए, अल्लाह मुझे शिफा दे दे। तो नबी इस्लाम ने फरमाया कि अगर तू सब्र करती है फलक की जन्ना, तो तुझे जन्नत की बशारत है। तो उसने कहा कि जन्नत की बशारत है, आप देते हैं? आपने फरमाया हाँ। तो उसने कहा आज की बात इस बीमारी का शिफा नहीं करूंगी, बर्दाश्त करूंगी मिर्गी की, लेकिन आपसे एक दुआ दरखास्त है कि आप अल्लाह से ये दुआ कर दें कि अल्लाह मेरे पर्दे की हिफाजत फरमाए, अल्लाह मेरे लिबास की हिफाजत फरमाए। वो तो अपनी बीमारियों को भूल जाते थे जन्नत का सुनकर, जहन्नम का तस्करा सुनकर वो अपने पास मौजूद चीज वो दूसरों को देने के लिए तैयार हो जाते थे, मेरी नहीं है ये, वो कह रहा होता था मेरी नहीं है। आप जन्नत और जहन्नम सुनाते सुनाते सुबह कर लें शाम कर लें, हमारी कौम टस से मस नहीं होती। वही तो सुनाकर आपने रुला दिया, रो बो धो के फारिग हो गए। उसके बाद आपने फरमाया ये चीज जो जिसका तुमने दावा किया है तुम्हारे भाई की है, जाएगा नहीं छोड़कर, ये मेरी है। बिल्कुल, ये कमजोर ईमान की वजह से होता है। जब इंसान समझ रहा होता है ये मुझसे नहीं होगा, मुझसे नहीं होगा। आप देखें दुनिया में बहुत सारे काम ऐसे हैं, सिर्फ ये नहीं दीन के मामले, दुनिया में मामला, आप कोई काम देते हैं ये मुझसे नहीं होगा, करेंगे तो हो जाएगा वो, और हम पहले ही हौसला हार जाते हैं, नतीजतन फिर हिम्मत नहीं होती। किताबुल हुदूद, हुदूद किसकी जमा है? हद की। अल्लाह ताला ने कुछ अपने अहकाम और फराइज को हुदूदुल्लाह कहा है, जैसे विरासत के अहकाम बयान करने के बाद फरमाया ये हुदूदुल्लाह है, इन हुदूदुल्लाह को तजावज नहीं कर सकते आप। कुछ सजाओं को अल्लाह ने हुदूद कहा है, ये करोगे ये सजा है, और ये सजा अल्लाह की हद है जिसका निफाज जरूरी है, और हुदूद का निफास जमीन पर बरकत को लेकर आता है। अल्लाह ताला की तरफ से बास जराइम पर बास सजाएं रखी हैं, उनको हुदूदुल्लाह कहा है, और उन हुदूद से अल्लाह जमीन पर अपनी रहमत का नुज़ूल फरमाता है। जैसे कि हदीस है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अगर किसी जगह पर पानी की जरूरत हो और वहां 40 दिन तक रहमत की बारिश बरसने से जो बरकत आएगी, इससे ज्यादा बरकत एक हद को नाफिज करने से आती है, एक हद को नाफिज करने से। और हमारे यहां हुदूद की तुहीन की जाती है, इस्तेहजा किया जाता है ये कहकर कि ये शर्फ इंसानियत के खिलाफ है। अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं, कादिमा नासुन, कुछ लोग आए, कादिमा यकदमु, इसी से कादिम, कादिम कहते आने वाले को। मुसीबत के वक्त अगर हम आंसू से रो रहे हो और ना चाहते भी आवाज निकल गई रोते हुए, ना चाहते हुए आवाज निकल गई, क्या जवाब देंगे इसके? ना चाहते हुए मुसीबत के आंसू जो है ना वो मना नहीं है, बल्कि ये दिल में जो मोहब्बत होती है ना अपने उस मैयत के ताल्लुक से, उसकी वजह से आंसू जारी हो जाते हैं,
हाँ आवाज के अंदर वो अल्फाज होने चाहिए जो अल्फाज सबर के एन अक्कासी करते हों, जैसे कि नबी अलैहिस्सलाम के हाथ में आपके प्यारे बेटे इब्राहिम उनकी रूह परवाज हुई तो आपकी आंखों से आंसू भी जारी थे। साहबा ने फरमाया वांता या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल आप भी रो रहे हैं। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मोहब्बत की वजह से। फिर आपने अल्फाज क्या इस्तेमाल किए थे, इन्ना बिफिराकिक या इब्राहिम लमहज़ूनून वला नकुलु इल्ला मा यरदा बि रब्बुना, ऐ इब्राहिम तेरे जाने की वजह से हम गमजदा हैं लेकिन इस मौके पर भी हम जबान से वो अल्फाज अदा करेंगे जो हमारे रब की रजामंदी वाले हैं। हाय ये क्या है हाय। अच्छा हमारे यहाँ कुछ अल्फाज ऐसे होते हैं जो अल्फाज ना सिर्फ ये कि बेसब्री बल्कि शिर के जुमरे में आते हैं, और वो क्या है, आपकी मुसीबत पहुंची और आपकी अम्मा मौजूद नहीं है, दुनिया से जा चुकी है, आई कहते हैं हाय अम्मा, कहते हैं ना हाय अम्मा, और अम्मा नहीं है। मुसीबत के वक्त फौत शुदगान को पुकारना ये अकीदे के खिलाफ है, अकीदा सही नहीं है। क्या चीज, मुसीबत के वक्त किसको पुकारा जाता है, अल्लाह को है ना, नहीं ना ये हाय अल्लाह ये होना चाहिए। इसलिए आता है कि आपको कहीं भी झटका लगे ना, हदीस में आता है कहीं भी झटका लगे आपको, गिर गए कोई चीज गिर गई है, कोई हल्का सी चोट लगी है आपको, तो आप ये ना करें मुसीबत में उफ अल्लाह, ऐसा भी नहीं, बल्कि आपको ये कहना बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, और अल्लाह ताला आपके नुकसान की फौरन तलाफी फरमाएगा बिस्मिल्लाह की बरकत से। हम ये नहीं कह रहे मर गया वाओ, अजीब किस्म की आवाजें आ रही हैं। अरब के अंदर एक मशहूर है ना इस हवाले से, तकलीफ के वक्त कौन सा जुमला निकलता है, ये इंग्लिश वाला भी वही है, कमजोर अल्फाज का मजमू है वाय वाओ अलिफ या हर्फ इल्लत, ये किसी ऐसी मुसीबत के वक्त पढ़ते थे वो, हमने कहा हर्फ इल्लत है ये, जहां भी कोई मुसीबत आएगी उसको गिरा दो, ये सरफ के कवायद में आप पढ़ेंगे। आप तो जो ईमान लाने के बाद तो आप देखें कोई भी उनको इस तरह की बात है ना तो अल्लाह ताला का ही जिक्र करते हैं, सुभान अल्लाह अल्लाहु अकबर, ये जुमले हैं ज्यादातर जो उनकी जबान से निकलते हैं, और ऐसा ही होना चाहिए। तो कुछ लोग आए ओकल कबीले से या उरैना से, ठीक है। अच्छा यहां पर औशक के लिए आया है कि या तो उकल से थे या उरैना से, बास अहदीस में जो सही बुखारी के अंदर ही मौजूद है वहां शक के बगैर है कि कुछ लोग उकल से थे और कुछ उरैना कबीले से, टोटल ये अफराद थे नौ अफराद आए थे ये टोटल, पांच एक कबीले से थे और चार दूसरे कबीले से थे मौजूद है। फज तवुल मदीना था, उन्हें मदीने की आबो हवा मुआफिक ना हुई, फज तवुल मदीना मदीने की आबो हवा मुआफिक ना हुई। कभी ऐसा होता है ना आप किसी एरिया में शिफ्ट होते हैं पानी हवा की वजह से वो आपको मुआफिक नहीं होता, दोबारा वापस शिफ्ट कर जाते हैं, तो कुछ लोग ऐसे ही शिफ्टिंग ही करते रहते हैं सारी जिंदगी। यहां मसला कुछ और था, नबी इस्लाम ने इनके साथ हमदर्दी की, फआमरहुम लहुमुन नबी सल्लम फआमरा लहुमुन नबी, नबी इस्लाम ने इनके बारे में हुक्म दिया बिलिकाहिन ऊंटनी का, लिका दूध वाली ऊंटनी को कहते हैं लिकाह, आपने दूध वाली ऊंटनी का हुक्म दिया। जब ऊंटनियों के नाम भी बहुत सारे हैं ना, आपने कौन कौन से पढ़े हैं, एबिलुन जमलुन और नाकतुन, इसी तरह नादिहुन नादिहुन, और ये आ गया एक और इसी तरह जऊदुन, मुख्तलिफ सिफात की वजह से मुख्तलिफ नाम है उनके। तो लिका कहते हैं दूध देने वाली ऊंटनी, तो नबी इस्लाम ने दूध देने वाली ऊंटनी का हुक्म दिया, वह अमरा हमारे इनको हुक्म दिया यशराबू के वो पिए, क्या पिए, मिन अब वालिहा इनका पेशाब, वह अलबानीहा और इसका दूध, अब वाल ये किसकी जमा है बॉल, और अलबान लबन, इन ऊंटनियों का पेशाब और दूध पीने का हुक्म दिया। वजह यह थी कि ये इनके पेट फूल गए थे, पेट के अंदर कोई बीमारी आ गई थी,
आबो हवा या पानी मुआफिक ना हो तो उसका असर सबसे पहले पेट पर होता है, मैदा खराब हुआ, पेट खराब हो गया, पेट फूलने लग गया, तो आपके हाजमे को, पेट को और उसके मौजूद जरासीम को खत्म करने के लिए सबसे बेहतरीन दवाई ये है, 1 किलो दूध में 1 पाव पेशाब ऊंटनी का। जी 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 पेशाब, वैसे आपको अजीब लग रहा होगा ना, दूध में पेशाब, वैसे आपको पता है, वैसे मैं बताऊं आपको, अभी आपके लिए हैरत की बात होगी, लेकिन बहुत सारी मेडिसिन ऐसे इस्तेमाल कर रहे हैं जहां पेशाब होता है उसमें, बल्कि टॉप 10 मेडिसिन में 3rd या 4th नंबर पर एक दवाई है जिसके बारे में रिसर्च के बाद ये पता चला, उसमें ऊंटनी का पेशाब डलता है। आप खा रहे हैं तो कोई मसला नहीं, लेकिन जैसे कुछ लोग कहते हैं परफ्यूम में अल्कोहल होता है, खरीदे ना खरीदे, कौन सी दवाई है जिसमें अल्कोहल नहीं होता, इस्तेमाल कर रहे हैं, वो तो खा रहे हैं आप, ये तो लगाने से उड़ जाता है ना, इस्तेमाल पीते नहीं आप, वो आप कोई भी छोटी दवाई ले लें, बड़ी ले लें, आप बच्चों को वो कफ सिरप पिला रहे होते हैं, सबसे ज्यादा होता है उसमें। जी जी हाँ, ये बतौर इलाज के, और इंडियन बिलखसूस अगर तलबा सुन रहे हैं तो माता, गौ माता जो है वो तो, जो हिंदू होते हैं वो तो मिठाइयों में मिक्स करके जो है ना माशाल्लाह आप खिला रहे हैं, और जब आप कहते हैं ना ये मिठाई बड़ी टेस्टी है तो उसका मतलब मकदार ज्यादा है उसमें। इसी तरह अभी एक और रिसर्च भी आई थी इंडिया से, जो गुटके और ये बनकर आते हैं बहुत ज्यादा, इनमें पेशाब के साथ साथ गौ माता का गोबर भी डलता है, गाय का, इसीलिए यहां से ज्यादा मंगवाते हैं। जी माकूल लहम जो जानवर है ना, पहली बात तो ये जान लें, अच्छा पहले हदीस पूरी कर लें फिर बात करते हैं, नहीं बीच में मसले मसाइल आ जाते हैं। अब अंदाजा लगाएं कि इन्होंने जिनके पेट फूल चुके थे जब उन्होंने पिया, फलम मसाहू, जब वो ठीक हो गए, क्योंकि जंगल में थे, चरवाहा किला है और ये 9 अफराद हैं, ठीक हो गए तो कतलू राइयन नबी, नबी इस्लाम के चरवाहे को कतल कर दिया उन्होंने, और ना सिर्फ कत्ल किया बल्कि मुसला किया, मुसला, आंखों में गर्म सलाइयां डाली, आजा काटे और तपती हुई उस रेत जो पथरीली जमीन पर फेंक दिया उसको, पानी मांग रहा था पानी नहीं दिया, और जानवर वस्ता को लेबिल, वस्ता को नाम, जानवर हांक कर ले गए, चुरा लिए जानवर सारे। निफाक हो सकता है, बिल्कुल बिल्कुल निफाक हो सकता है, सऊदीया में शैम्पू के लिए इस्तेमाल होता है बाल अच्छे करने के लिए, देखें कितना फायदा है, इससे बाल जो है ना वो घने होते हैं बाल काले होते हैं, तो आप देखिए ये फार्मूला सुना है ना, अब अक्सर तलाश करेगा ऊंटनी कहाँ है कोई, बल्कि इस तरह के आप सोशल मीडिया पर अगर देखें जो गाय वगैरह से मोहब्बत करते हैं, वो गाय पेशाब कर रही होती है तो ओरिजिनल डायरेक्ट पी रहे होते हैं वो, बाज ने सर किया हुआ होता है, वही मैं कह रहा हूँ वही कर रहे हैं, लेकिन दुनिया में है ना, इंडिया से बहुत सारी दवाई ऐसे बनती है जिसमें यह डलता है, लेकिन शरण हुक्म क्या है इसका, एक तो बात ये आपके सामने आ गई है, आगे हदीस के बाद आपके कुछ मसाइल बताते हैं आपको, कैंसर का भी इलाज है, लें बहुत सारे ऑनलाइन डॉक्टर भी हमारे माशाल्लाह, तो 3 चीजों का इलाज, पेट, मैदे की खराबी, बाल घने होंगे, बाल काले होंगे, और इस तरह कैंसर वगैरह के मर्ज, और भी कोई रह गया तो भी बता देंगे। फजा अल खबरु फी अव्वल नहार, इस किस्से की खबर दिन के चढ़ते ही आ गई, दिन के इब्तदा में ये खबर आ गई कि इस तरह का मामला हो गया है। असल हुआ ये था कि वहां से एक शख्स गुजरा उस इलाके से, तो ये जो चरवाहा था ये भी मौत और हयात के सिलसिले, मौत और हयात के सिलसिले में फंसा हुआ था, तो उस शख्स ने जब ये देखा तो कुछ बात हुई कि उस तरह की, और वो फौरन अल्लाह के रसूल के पास पहुंचा कि इस तरह का मामला हो चुका है, तो नबी अलैहिस्सलाम ने फबासा फी आसारिहिम, इन लोगों के पीछे एक लश्कर रवाना कर दिया। फलम मर्तफा नहार, जब दिन चढ़ा, जी अभी इनको पकड़ के लाया गया, यानी दिन के शुरू में यह खबर मिली और नबी अलैहिस्सलाम ने फौरन एक लश्कर भेज दिया और उस लश्कर ने इनको पकड़ लिया, लाया गया। फअमर बिहिम, नबी इस्लाम ने इनके बारे में हुक्म दिया, फकुतियत एदीहिम, इनके हाथ काट दिए गए, वअर्जुलुहुम,
टांगे भी काट दी गई इनकी, मेन खिलाफ मुखालिफ सिमत से, यानी दायां हाथ है तो बायां पाऊं, यानी जिस तरह उन्होंने किया था वैसे ही किया गया। मारने वाले कितने थे और मरने वाला एक, तो एक कत्ल में 10 अफराद भी शामिल हो तो 10 के 10 कत्ल कर दिया जाएंगे, चाहे एक ने हथियार दिया, दूसरे ने तेज किया, चौथे ने गोली फराम की, मारने वाला एक है लेकिन ये सारे मुआविन है, सबको कत्ल किया जाए। हमारे ऐसा नहीं होता, 10 निकल गए एक पकड़ा गया, इनको कत्ल ही हुआ ना, जिस तरह उन्होंने कत्ल किया वैसे कत्ल किया, क्योंकि आपको क्या खबर मिली थी, अभी सांस मौजूद था, इसका मतलब है कि आजा काटे थे, सिर्फ आजा काटने की वजह से खुद वो जो शहीद हो गया वो। फिर क्या हुआ, वसुमीरत आयुनुहुम, उनकी आंखों में गर्म सलाइयां डाली गई, वतुरिकू फिल हर्रा, वो पथरीली जो जमीन थी वहां उनको फेंक दिया गया, यस्तस्कून, वो पानी मांग रहे थे, फला युस्कून, उनको पानी नहीं दिया गया। अबू किलाबा कहते हैं फहाउला, ये जो लोग हैं ना जिनको ये सजा दी गई है, क्या किया था इन्होंने, सारा को पहला जुर्म चोरी की, नंबर दो वकतलू, राई को कत्ल किया, नंबर तीन वकफरू बादा ईमानी, ईमान के बाद उन्होंने कुफर किया, वहारबुल्लाह व रसूला, और अल्लाह के रसूल के साथ ऐलान जंग है, क्यों, आपने अमान दी, हिफाजत दी, और उसके बाद फिर आपने मदीने के अंदर इनके लिए एक एहतमाम किया और इन फसाद फिल अर्द कायम करके अल्लाह उसके रसूल से जंग की इन्होंने। ये थे वो जराइम जिसकी वजह से इन्हें ये सजा दी गई है। अखरजहु अल जमाअ, इसको जमात ने रिवायत किया है, जमात उल मुस्लिमीन ने या तबलीगी जमात ने, किसने किया है, कौन बताएगा, अखराज सबा से क्या मुराद होता है, अखराज सबा वो तो सबको पता है, साथ साथ कौन है, ये कुतुब सित्ता और इमाम अहमद बिन हंबल, आप बताएं कुतुब सित्ता के नाम बताएं, बाकी आप बताएं, हैं कुछ बताएं, अबू दाऊद शाबाश ठीक है, बाकी आप नसाई दो हो गए, तिर्मिजी इब्ने माजा, बुखारी मुस्लिम अबू दाऊद नसाई तिर्मिजी इब्ने माजा, बुखारी मुस्लिम को क्या कहा जाता है, सही है, और बकिया चार को सुनन अरबा, सुनन कहा जाता है इनको। इन बातों में लगाकर मैंने अपनी चाय मुकम्मल करनी थी, ठंडी हो रही थी। एक अरबी के अंदर एक लफ्ज इस्तेमाल होता है, उस लफ्ज का थोड़ा सा लुगत के एतबार से एक फर्क जिक्र किया है, इज तवैतल बिलादा, है आपके पास ये इबारत, कहते हैं इज तवैतल बिलादा, ये तब कहा जाता है इदा करिहता, जब आप उस शहर को नापसंद करें, व इन कानत मुवाफिकतन, अगरचे वो शहर की आबो हवा मुआफिक हो, आपको शहर की आबो हवा मुआफिक है लेकिन पसंद नहीं है आपको, तो इसको कहा जाता है इजतवैतुल बिलादा, मैंने इस शहर को नापसंद किया, आबो हवा मुआफिक है वैसे पसंद नहीं, लेकिन अगर आपकी आबो हवा भी मुआफिक नहीं है तो फिर कहते हैं इस्तौबअतुहा या इस्तौबअतहा, मुतकलिम या मुखातब अपने बारे में, तो इस्तौबअतुहा इदा लम तुवाफिक, जब वो शहर आपके मुआफिक ना हो, आबो हवा आपके मुआफिक ना हो। हाँ ये तो ये भी है और दीगर मुहदीसीन मुताबिक, ये तो हदीस आपके सामने आ गई। अब इस हदीस के तहत जो है बहुत सारे मसाइल हैं, मेरे ख्याल में वो मसाइल मैं आपको लिखवाता हूँ, उसके बाद कोई बात रहेगी तो हम कर लेंगे। क्या हाँ मेरे पास लिखा ना अखरज वल जमा, आपके पास नहीं है, जी जी मुहदीसीन, यहाँ ये कुतुब सित्ता मुराद है, यानी कुतुब सित्ता में यह हदीस मौजूद है, मुस्नद अहमद में यह हदीस मौजूद है। पहला मसला यह है
हाकिम वक्त मुजरिम को हाकिम वक्त मुजरिम को जुर्म के एतबार से सजा दे सकता है। चाहे वो सजा हौलनाक हो, चाहे वो सजा हौलनाक हो जी, हाँ जलाने से जी, हाकिम वक्त कर सकता है लेकिन उसके जुर्म को सामने रखते हुए कि इसने ऐसा जुर्म किया जो हौलनाक है, तो सजा भी हौलनाक ही दी जाएगी। मन है आम हालात में क्या, वैसे वो लिखवा देता हूं। दूसरा मसला यह है, मुसला करना माना है, बताता हूं। नबी इस्लाम ने दूसरा मसला लिखे है, नबी इस्लाम ने मुसला करने से मना किया, यानी आजा काटने से मना किया है। नबी इस्लाम ने मुसला करने से मना किया है यानी आजा काटने से मना किया है। मुसला मिसाल जैसे लिखते हैं ना, मीम सा लाम गोलता, मुसला। मुसला इल्ला ये के, इसी के साथ इल्ला ये के कातिल ने मक्तूल का मुसला किया हो, इल्ला ये के कातिल ने मक्तूल का मुसला किया हो तो किसासन उसका भी किया जाएगा। इल्ला ये के कातिल ने मक्तूल का मुसला किया हो तो किसासन उसका भी मुसला किया जाएगा। दो जलील उल कदर सहाबा ऐसे हैं जिनका मुसला हुआ था, हमजा रदी अल्लाह ताला अनु और दूसरे अब्दुल्ला बिन रवाहा, जाबिर रदी अल्लाह ताला अनु के वालिद। इनकी बहन ने हाथ के पोरों से पहचाना था इनको, नबी सलाम ने मना किया था तुम मत देखो, तुम देख नहीं पाओगी, तो मैं अल्लाह के सुन अपने भाई को जानती हूँ और मैं उनको देखूंगी, तो हाथ के जो पोरे हैं वो देखकर पहचाना कि ये मेरे भाई हैं। इस कदर बेदर्दी से लाश का मुसला किया था और दोनों का एजाज भी मिला ना, फिर क्या एजाज मिला। सैयदुल शुहादा वल्लाह वल्लाह अब्दुल्ला जाबिर के वालिद अब्दुल्ला के बारे में अल्लाह ने सामने खड़ा करके बातें की हैं, बीच में कोई तर्जमान नहीं था। अल्लाह ने था, क्या चाहिए बताओ क्या चाहिए। ये आपने तब कहा था उनसे जब बहुत ज्यादा टेंशन में थे वो, जैसे बंदा टूट नहीं जाता, तो नबी इस्लाम ने फरमाया था कि माल यारा कमून का सिरा, जाबिर क्या हो गया तुम्हें, टूटा टूटा पाता हूं मैं बिखरे से। फरमाया अल्लाह के रसूल बहनें छोटी हैं, वालिद की शहादत के बाद मेरे अंदर ये कैफियत पैदा हुई है, तुम्हें फरमाया कि आज मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ, तुम्हारे वालिद को अल्लाह ने क्या एजाज दिया, ताकि थोड़ी सी हिम्मत बन जाए इनकी, और फिर आपने ये बताया था। फरमाया कि आपने कहा था कि अल्लाह ने कहा कि तमन्ना करो क्या चाहिए तुम्हें, तो इनके वालिद ने कहा था कि मेरी ख्वाहिश है कि मैं दोबारा जाकर तेरी राह में शहीद हो जाऊं। तो अल्लाह ने फरमाया कि ये तो नहीं हो सकता इसके अलावा, तो फरमाया कि इसके अलावा फिर ये कि इस मौत में इतना मजा है कि जन्नत में उसकी बड़ी बरकतें हैं, बस ये पैगाम पहुंचा दो कि ये मिशन, ये सफर बहुत अजीम है और जन्नत में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बड़े इनामात रखे हैं, ये खबर पहुंचा दो। तो ये खबर सूरह आले इमरान की आयत में है, क्या है, वला तकूलु लिमन युक्तलु फी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउन इंदा रब्बिहिम युरज़कून फरिहीन बिमा आताहुमुल्लाहु मिन फ़ضلि वयस्तबशिरून बिल्लज़ीन लम यलहक़ू बिहिम मिन ख़ल्फिहिम अल्लाहु ख़ौफ़ुन अलैहिम वलाहुम यहज़नून يستبشرون بنعمة من الله وفضل ورضوان وفضل وعند الله عنده اجر المؤمنين اجر المؤمنين। ये सारा का सारा वो जो मौजू है ना, ये उसी एतबार से है उनका पैगाम जो अल्लाह ताला ने कुरान का हिस्सा बना दिया। जाबिर रदी अल्लाह अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला ने अल्लाह ताला से ना यही है कि इस मौत के बाद यानी इस जन्नत में आने के बाद जो अल्लाह ताला के इनामात हैं, ये खुशखबरी उनको सुना दो कि यहाँ कोई परेशानी नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। यहाँ
غالباً خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, خبیب رضی اللہ مسلم ہیں, بالکل مسلم. اور بہت سارے ہیں لیکن میں کہتا ہوں سب سے زیادہ جو فضائل میں معروف اور مشہور ہیں وہ یہ ہیں. نمبر دو, نمبر تین, اگر ایک جگہ کی آب و ہوا موافق نہ ہو تو وہاں سے نقل مکانی کرنا جائز ہے. نمبر چار, مأکول اللحم, مأکول اللحم آ رہا ہے ترجمہ کیسے لکھتے ہیں مأکول اللحم؟ میم آئی نہیں, وہ عقل مندی سے یہ پتہ نہیں کیا کھانے بانے بنائے ہوئے ہیں. ایک ہوتا ہے عقل سے, ایک ہوتا ہے حمزہ سے. مأکول, مأکول آگے لکھتے ہیں اللحم. اب مانا کیا ہوگا مأکول اللحم کا؟ جس کا گوشت کھایا جاتا ہے, وہ جانور جن کا گوشت کھایا جاتا ہے. یہ قرآن میں کہاں لفظ ہے یہ, کون بتائے گا؟ فجعلہم سورۃ فیل کعصف مأکول, مأکول کھایا ہوا بوسا ویسا بنا دیا اللہ نے, کیما جس کو آپ کہہ سکتے ہیں. پرندوں کے چھوٹے چھوٹے بموں سے اللہ نے ان کو کیما بنا دیا ان کا. تو مأکول اللحم جانوروں کا بول و براز نجس نہیں ہے. مأکول اللحم جانوروں کا بول و براز نجس نہیں ہے, نہ پاک. رستے میں جاتے ہوئے وہ جانوروں کا نہیں ہے, یہ دوسرے جانوروں کا ہے. پھر دیکھیں باڑے میں آپ گئے, وہاں آپ کے کپڑوں پہ لگ گیا پیشاب, گوبر لگ گیا, کوئی عرض نہیں ہے. اچھا یہ مانا بھی نہیں ہے کہ آپ چینج نہ کرو, ایسے ہی پڑھ لو بھی, اگر آپ کے اختیار میں تو چینج کر کے پڑھو, نماز اچھی حالت میں پڑھنی چاہیے. لیکن اگر ممکن نہیں ہے تو آپ ایسے نماز پڑھ لیے تو کوئی عرض نہیں ہے. آپ نے وہ حدیث نہیں پڑھی مشہور, نبی علیہ السلام نماز پڑھ رہے تو اوجڑی رکھ دی گئی تھی اور آپ نے نماز مکمل کی, تو اوجڑی میں کیا ہوتا ہے؟ یہی ہوتا ہے فضلہ, براز ہوتا ہے اس کا, خون بھی ہوتا ہے. جی کچھ بھی نہیں, جی نجس نہیں ہوئے. باقی یہ اچھی بات نہیں ہوتی کہ جب کسی اور جگہ پر جانا آپ اچھا نہیں, آپ کو تو مسجد میں آنا بھی کیسے اچھا ہو سکتا ہے. اگر آپ کے پاس نہیں سہولت تو آپ ایسے نماز پڑھ لیں, نماز ہو جائے گی. سر اس کو دھو کے بھی تو جیسے پہنے, جیسے ہم کپڑوں پہ کچھ لگ جاتے ہیں تو اس کو پانی سے صاف کر لیتے ہیں. جی جی پانی صاف کر کے بالکل پڑھ لیں, پانی سے دھو کر پڑھ لیں. میں کہہ رہا ہوں کہ اگر کوئی ایسے نماز پڑھ لیتا ہے تو نماز ہو جائے گی, وہ نجس نہیں ہے. بالکل بتاتے ہیں, بتا ایک بات کر لیتے ہیں. نبی علیہ السلام نے بکریوں کے باڑے میں نماز پڑھنے کی اجازت دی ہے. بکریوں کے باڑے میں کیا ہوتا ہے بولو براز, وہاں نماز پڑھ لیں آپ. اونٹوں کے باڑے میں منع کیا, کیوں؟ نجاست کی وجہ سے نہیں, شرارت کی وجہ سے. جی آپ نماز پڑھ رہے ہیں, غصہ آیا تو ایک دفعہ ہی پکڑے گا وہ, یوں صرف یوں کرے گا, وہ اگلی نماز آپ کی ہوگی ختم. اس لیے کہا کہ ہاں اونٹ نہیں ہے تو آپ پڑھ سکیں نماز. ظاہر ہے اونٹ سے تھوڑی قصاص لگی, اس نہیں ہوگا, اس لیے کہ شریعت نے جب منع کیا تو آپ کو کیا ضرورت ہے یہاں کا نماز پڑھنے کی. اچھا اس کے بعد جو ہے, اب آپ کا جو سوال ہے ہم اس سوال پر بات کرتے ہیں. آپ نے کہا کہ بعض جگہ پر جو ہے نا بول و براز بطور شوق کے استعمال کیا جاتا ہے. شریعت نے بطور طعام کے نہیں کہا, بطور شراب کے نہیں کہا, بطور علاج کی اجازت دی ہے. ٹھیک ہے, مأکول اللحم کا یہ بول بطور علاج کے دوائی میں استعمال کرنا یا دوائی کے طور پر استعمال کرنا اس کی اجازت ہے. جی
हाँ मुतबादिल क्या है? नहीं, इसका मुतबादिल मिसाल के तौर पर आप कह रहे हैं ना, हाँ मुतबादिल जो मुतबादिल हमारे यहाँ है ना कि आप ये दवाई खा लें, उस दवाई के अंदर भी यही चीज डली हुई होगी, ये ना डली हो तो इससे खतरनाक चीज डली हुई होगी। अब देखें ना, एक तरफ अल्कोहल डला हुआ है, दूसरी तरफ ऊंट का पेशाब है, ठीक है, अल्कोहल नजस है, ये नजस नहीं है, अगरचे दोनों हलाल नहीं है, दोनों हलाल नहीं है, ये नहीं कहा शरीयत ने कि पियो इसको बतौर मशरूब के कूल बर्फ डालकर, ये नहीं कहा, बउजरे शरी जो है इसकी इजाजत है, बउजरे शरी इसकी इजाजत है, आपको बतौर दवाई के इस्तेमाल कर सकते हैं। आपने जो बात की है जो जैसे हिंदुस्तान में वो तबर्रुकन इस्तेमाल होता है, शरीयत ने तबर्रुकन नहीं कहा, बतौर इलाज के कहा है, तो जितनी इजाजत है उतनी ही रखी जाए, ठीक है जी, बिल्कुल। जी सबके नजदीक, बिल्कुल सबके नजदीक। इनकार हदीस करने वाले इस हदीस को दलील बनाते हैं कि इंसान अशरफ है और तुम्हारी हदीस में इस अशरफ इंसान को जानवर का पेशाब पिलाया जा रहा है, ठीक, पेशाब पिलाया जा रहा है, वो इन्हीं चीजों को दलील बनाते हैं ना कि देखो, तो हम कहते हैं कि हमारी हदीस में आ गया है तो इनकार कर रहे हैं, वगरना आप ही ये पेशाब दूसरे जराए से पी रहे होते हैं। पानी जो है हमारे यहाँ आता है, मुझे बताएं, जो हमारे घरों में लाइनें लगी हुई हैं, आप क्या समझते हैं ये आसमान से उतर कर आ रहा है डायरेक्ट आपके घर में लाइन? जिन जराए से होते हुए आता है ना, वहां फैक्ट्रियां भी हैं और फैक्ट्रियों के पूरे पाइप कराची में, जो कराची वाली जो नहर है ना, जो कराची को आ रही है, हम यहाँ बात करते हैं, अगर आप चले जाए इसका सर्वे करते हुए, वल्लाही आप जो है ना छोड़ देंगे पानी पीना, फिर आप सिर्फ जमजम पियेंगे, बोर वाला पानी ना, बोर वाला पानी इन्होंने पता क्या कहा है, बोर वाले पानी से इंसान के गुर्दे खत्म हो जाते हैं, लिहाजा ये जो केमिकल वाला है ना जिससे आपके गुर्दे बिल्कुल फिल्टर हो जाते हैं, क्या पिए, दुकान चिपकानी है ना उन्होंने। एलोपैथिक के पास चले जाएं आप, वो कहते हैं होम्योपैथिक तबाही है, होम्योपैथिक के पास चले जाएं एलोपैथिक तबाही है, देसी के पास चले जाएं आप, क्यों कहते हैं कि पागल हो ये कर रहे हो तुम, और उनके पास चले जाओ कहते ये पागल है पता नहीं क्या डालते हैं ये, हर एक अपना। आप किसी डॉक्टर के पास गए, वो कहते हैं किससे इलाज करवा रहे थे, उससे, वो तो बस आप मेरे पास ना आते दो दिन के बाद आप फौत हो जाते, खुशकिस्मत है कि आप मेरे पास आ गए, ये दुकानदारियां चल नहीं आ रही बस। अल्कोहल नजस है, ठीक है, और ये जो है इसको हम नजस नहीं हराम कहेंगे, इसलिए इसमें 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 ये भी कहा जाता है कि इसके अंदर कुछ जानवरों का, हराम जानवरों का कुछ मवाद डलता है इसके अंदर, फिर तो नजस नहीं कहेंगे, हराम तो है ना। अल्लाह ने इसको कुरान में रिज सुन कहा है, रिज सुन, रिज का एक माना होता है नजस, शराब जुआ इन चीजों का नाम लेने के बाद। अच्छा अब हम बात कर रहे थे, वापस आ जाएं इन इस हदीस के ताल्लुक से, हमने आपको एक बात बताई, देखें कुछ लोग इससे इस्तदलाल करते हैं, क्या इस्तदलाल करते हैं, हदीस के इनकार पर, अकल के खिलाफ है, इंसान से क्या करवाया जा रहा है, हम इसका क्या जवाब देंगे? पहली जवाब तो हम आपको बता चुके हैं कि टॉप जो मेडिसिन है, जो सबसे बेहतरीन, जो आपके जो टारगेट होते हैं, जो बीमारियां होती हैं उसमें इफाका देती हैं, रिसर्च है उसके अंदर, ये पेशाब डलता है, खा रहे हैं आप, लेकिन चूंकि हदीस में आ गया, आप इनकार की जरूरत पर आ गया, एक बात। दूसरी बात ये है कि शरीयत ने ये बतौर इलाज के इसकी इजाजत दी है, वैसे नहीं ये प्यास लगी आप पी लें, ये इजाजत नहीं है। नंबर तीन, ये जहां आप कहते हैं ना हिंदू तो इस्तेमाल करते हैं गाय का, वहां आप क्यों तनकीद करते हैं, तो वहां हमारी तनकीद इसलिए कि वो तबर्रुकन इस्तेमाल करते हैं, इसमें तबर्रुक का कौन सा अंसर मौजूद है कोई, वो तो छिड़काव कर रहे होते हैं कि बरकत होगी दुकान पर सुबह सुबह, ये तबर्रुक तो वाली चीज तो नहीं है, बल्कि इसके मुकाबले हम तो कहते हैं बरकत खत्म हो जाती है। हाँ बिल्कुल ऐसे ही, कुछ अकलियात यानी अकल के खिलाफ कुछ बातें हैं, उसको भी हम दलील बनाकर तनकी उन पर रद्द करते हैं। मजबूरी मजबूरी, बहरहाल उसमें एक तो ये कहा जाता है कि आप मशरूब में नहीं है ये, दूसरा है कि जब आप इस्तेमाल करते हैं वो फौरन ही खत्म हो जाती है, वो आपके जिस्म के साथ नहीं लगती, और सिर्फ उसको सेव करने के लिए इस बुनियाद पर वो कहते हैं इसमें जवाज है। या इंडिया में एक बाबा है हिंदू रमदी,
बाबा कहते हैं उन्हें इनके सारे कष्ट में होता है। ठीक है, शिफा गाय का पेशाब और शिफा तमाम एटम में डालते हैं। हिंदुस्तान में एक बाबा है, सारे बाबे यही करते हैं, वहां के बिल्कुल इस्तेमाल नहीं कर सकते। हाँ, बतौर इलाज के तो कर सकते हैं। हाँ, गोबर गोबर क्या बताना है जी, बताइए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी जी भाई, सलाम रहमतुल्लाह। सर ये आई थिंक कैंसर से रिलेटेड मेडिसिन जो है टॉप की, सुन लें जी, बोलिए। कनाडा के ब्रांड की एक मेडिसिन है, उसमें प्रेग्नेंट घोड़ी का पेशाब इस्तेमाल होता है कैंसर के इलाज के लिए, क्योंकि उसमें आई थिंक ऑक्सीटोसिन एक हार्मोन है जो कि बहुत ज्यादा मिकदार में पाया जाता है, इसलिए उसको इस्तेमाल करते हैं मेडिसिन में बतौर इलाज। और इसके अलावा हमारे मिल्क पैक्स होते हैं, उनमें प्रिजर्वेटिव जो मुर्दे को प्रिजर्व करने के लिए लगाते हैं, वो दूध को सही रखने के लिए, ज्यादा देर सही रखने के लिए उसमें डालते हैं, और लोग उसको पी रहे होते हैं बगैर जाने के इसमें ये चीज मौजूद है। तो यानी पैकेट्स में और प्लास्टिक में बंद हुई हुई फैंसी चीजें, उनसे पता नहीं चलता इंसान को कि इसमें क्या चीज असल में है। हमें तो दीन बता देता है कि इसमें ये इस चीज में फायदा है, इसको बतौर दवा इस्तेमाल किया जाए। जो इस तरह की जो ऐसे मुल्क हैं उनसे बड़े एहतियात के साथ ये चीजें इस्तेमाल करनी चाहिए। हमारे यहाँ भी देख लें, जो दूध है आप असली जो दूध है ना उसको आप एक घंटे के लिए रखें, उसके बाद जब आप उसको यानी फ्रिज में ना रखें, बाहर रख दें, उसके बाद चूल्हे पर चढ़ाएं, खराब हो जाएगा। ये वाला दूध आप रख कर भूल जाएं, दो दिन के बाद उठाएंगे बिल्कुल अपनी असली हालत में होगा, इसलिए कि इसके अंदर वो केमिकल डलता है जो मुर्दों की लाश को बचाने के लिए लगाया जाता है, खराब ना हो, सड़े ना, मजे से पी रहे होते हैं। ऐसे ऐसे केमिकल होते हैं डब्बे के दूध इसमें भी डालते हैं दुकानदार, खराब ना हो, गर्मी के मौसम में बिलखुसूस दो दो घंटे बाद आप तक पहुंच रहा होता है। तो ये हमें वैसे बोर का पानी हो, चलो अल्लाह इलाही।